ਜਿਹਦੀ ਜਗੀਰ ਦਾ ਹਰ ਬੂਆ ਦਿਨ ਰਾਤ ਖੁੱਲਾ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ ਉਸ ਜਗੀਰ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ 2 ਲੱਖ ਇਨਸਾਨਾਂ ਦੀ ਜਾਨ ਮਾਲ ਤੇ ਆਨ ਦਾ ਪਹਿਰਾ ਦੇਣ ਲਈ 2 ਅੱਖਾਂ ਦਿਨ ਰਾਤ ਜਾਗਦੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਸਨ ਉਹਦੀ ਸ਼ਾਨ ਆਨ ਤੇ ਅਸੂਲਾਂ ਦਾ ਇਹ ਸ਼ਮਲਾ ਛਵੀਆਂ ਤੇ ਪਰਚੀਆਂ ਦੇ ਸਾਇਜ ਸਦਾ ਉਹਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਉੱਚਾ ਰਿਹਾ ਉਹ ਪੂਰੀ ਜਗੀਰ ਦਾ ਪਹਿਰੇਦਾਰ ਸੀ ਇਹੋ ਹੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਕਿ 7 ਪੁਸ਼ਤਾਂ ਤੋਂ ਇਸ ਖਾਨਦਾਨ ਦੇ ਵਾਰਿਸ ਦਾ ਸਿਰ ਵੀ ਉੱਚਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਉਸ ਸਿਰ ਤੇ ਸ਼ਮਲਾ ਵੀ ਸਦਾ ਉੱਚਾ ਰਿਹਾ ਠਹਿਰ ਜਾਓ ਜਗੀਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਸਿਰ ਤੇ ਉੱਚਾ ਸ਼ਮਲਾ ਰੱਖਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੁਝ ਦੇਰ ਲਈ ਸਾਨੂੰ ਨੀਵਾ ਕਰਕੇ ਮੇਰੀ ਫਰਿਆਦ ਵੀ ਸੁਣ ਲੈਣਾ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ ਰਕਮ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਜਗੀਰ ਵਿੱਚ ਜਿਹਦੇ ਘਰ ਵੀ ਚੋਰੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਉਹਦਾ ਹਰਜਾਨਾ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਆਪ ਦਿੰਦੇ ਸੋ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਘਰ ਡਾਕਾ ਪੈ ਗਿਆ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛਣ ਦੀ ਬਜਾਏ ਆਪਣੀ ਪੱਗ ਦਾ ਸ਼ਮਲਾ ਹੋਰ ਉੱਚਾ ਕਰ ਲਿਆ ਜਵਾਬ ਦੇ ਦਿਓ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ ਅਸੀਂ ਭੁੱਲ ਗਏ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਅਸੂਲ ਬਦਲ ਗਏ ਨੇ ਬਦਲੂ ਜੀ ਚੌਧਰੀ ਜੀ ਇਹ ਪੱਗ ਸ਼ਰਫ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਚ ਹੈ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਭੁੱਲ ਹੋਈ ਹੈ ਇਸ ਪੁੱਲ ਦਾ ਭਾਰ ਸਿਰ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸਿਰ ਤੇ ਪੱਗ ਨਹੀਂ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਪੱਗ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਲੈ ਲੈ ਸ਼ਰਫੋ ਤੇ ਬੋਲਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਜੇ ਤੇਰੀ ਅੱਖ ਚੱਪਣ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਇਨਸਾਫ ਨਾ ਕਰ ਸਕੇ ਇਹ ਪੱਗ ਸਾਡੇ ਗਲੇ ਚ ਪਾ ਦੇਵੀ ਤੇ ਫਾਹ ਅਸੀਂ ਆਪ ਲੈ ਲਾਂਗੇ ਬੋਲ ਤੇਰੇ ਘਰ ਤੇ ਡਾਕਾ ਕਿੰਨੇ ਮਾਰੇ ਮੇਰਾ ਮਾਸੂਮ ਬੱਚਾ ਕਤਲ ਹੋ ਗਿਆ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ ਪਰ ਕਾਤਲ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਕੰਢ ਪਿੱਛੇ ਵੇਖ ਕੇ ਇਨਸਾਫ ਦੀ ਆਖਰੀ ਆਸ ਵੀ ਟੁੱਟਦੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਹਾਂ
ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਸ਼ਰਫੂ, ਰੱਬ ਦੀ ਸੌ ਪਿਓ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਤੇ ਇਨਸਾਫ ਕਰ। ਮੈਂ ਜਾਣ ਕੇ ਕਤਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਅੱਬਾ, ਮੈਂ ਬੱਗੀ ਤੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸਾਂ, ਕੋਲਾ ਮੂੰਹ ਜ਼ੋਰ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇਰਾ ਬੱਚਾ ਥੱਲੇ ਆ ਕੇ ਮਰ ਗਿਆ। ਖੂਹ ਦਾ ਪਾਣੀ ਕਿਸੇ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਵੀ ਗੰਦਾ ਹੋਵੇ, ਹੁਣ ਕੋਈ ਮੂੰਹ ਨਹੀਂ ਲਾਦਾ ਅਕਬਰ। ਅਸੀਂ ਇਨਸਾਫ ਤੇ ਅਸੂਲਾਂ ਨੂੰ ਔਲਾਦ ਤੇ ਪਿਆਰ ਤੋਂ ਵੱਧ ਪਾਲਨੇ ਅਕਬਰ। ਤੇਰੇ ਡਿੱਗਣ ਵਾਲੀ ਪੁੱਤਰ ਜ਼ਰੂਰ ਮਰੇਗਾ, ਪਰ ਇਨਸਾਫ ਨੂੰ ਨਵੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ। ਨਹੀਂ ਜੋ ਸਰ ਨਹੀਂ, ਆਪਣੀ ਬੰਦੂਕ ਨੀਵੀਂ ਕਰ ਲਵਾਂ, ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਖੂਨ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦੇਵਾਂ। ਇਹਨੂੰ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਵਾਰਸ ਹੋਣ ਦੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਨਾਲ ਇਹਨੂੰ ਕਤਲ ਮਾਫ਼ ਕਰਨ ਦਾ ਹੱਕ ਸ਼ਰਫੂ। ਜੇ ਇਸ ਹਵੇਲੀ ਚ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ ਕਤਲ ਮਾਫ਼ ਕਰਨ ਦੀ ਰਸਮ ਪੈ ਗਈ ਤੇ ਫਿਰ ਹਰ ਦੂਜੇ ਦਿਨ ਸਾਡੀ ਪੱਗ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਸ਼ਰਫੂ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਚ ਹੋਵੇਗੀ। ਇਹਨੇ ਤੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਤੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਖੋਇਆ, ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਇਹਦਾ ਵਿਊ ਖੋਲਾ। ਸਾਡੀ ਜਗੀਰ ਚ ਐਸੇ ਵੇਲੇ ਨਿਕਲ ਜਾ ਅਕਬਰ, ਤੇ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਸ਼ਕਲ ਨਾ ਵਿਖਾਈ ਜਦ ਤੱਕ ਤੇਰੇ ਜਿਸੇ ਚ ਸਾਰੀ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦਾ। ਅਸੀਂ ਸੋਚ ਲਵਾਂਗੇ ਤੇਰੀ ਮੌਤ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਦੇ ਅਮਲ ਕੁਝ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਹੋਵੇਗਾ। ਲੱਗਾ ਚੜ੍ਹਦੀ ਸਾਹ, ਇਹ ਸ਼ਮਲਾ ਇੰਨਾ ਉੱਚਾ ਨਹੀਂ ਜਿੰਨਾ ਇਸ ਸ਼ਮਲੇ ਦਾ ਮਾਲਿਕ ਉੱਚਾ। ਸਾਡੀ ਆਨ ਤੇ ਅਸੂਲਾਂ ਦੀ ਇੱਕੋ ਬੁਨਿਆਦ ਇਲਾ ਰੱਖੀਏ, ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਤੇ ਮਾਲ ਦੇ ਪਹਿਰੇਦਾਰ ਹਾਂ। ਇਹ ਹੱਕ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਖੋਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇਗਾ ਉਹਦੀ ਕਬਰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਿਰਾਨ ਰਵੇ। ਤੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਤੇ ਜ਼ੋਰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਜ਼ਰੂਰ ਟੁੱਟੇਗਾ ਜਗੀਦਾਰਾ, ਯਾਦ ਰੱਖ। ਜਿਸ ਦਿਨ ਮੇਰਾ ਯਾਰੂ ਮਿਲ ਪਿਆ ਤੇਰੀ ਜਾਗੀਰ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫੇਰ ਪੋਲੇ ਦੌੜਨਗੇ, ਤੇ ਇਹ ਵੇਲਾ ਪਾਰ ਲਾ ਕੇ ਪਿਛਾ ਨੂੰ 20 ਸਾਲ ਦੌੜੇਗਾ ਜਗੀਦਾਰਾ। ਯਾਦ ਕਰ ਜਹਾਨ ਖਾਨ, ਜਦੋਂ ਅੱਜ ਤੋਂ 20 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਤੇਰੀ ਜਗੀ ਚ ਆਇਆ ਸੀ ਤੇ ਖੁੱਲੇ ਬੂਹੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੰਦ ਹੋਏ ਸਨ। ਪਿਓ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਤੇ ਹੋਇਆ ਹੋਵੇਗਾ, ਪਰ ਮੇਰੇ ਤੇਰੇ ਤੇ ਇੱਕੋ ਹੀ ਸਵਾਲ ਹੈ, ਤੈਨੂੰ 100 ਪਿੰਡਾਂ ਦਾ ਮਾਲਕ ਬਣਨ ਦਾ ਹੱਕ ਕਿਹਨੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ? ਸੱਤਾਂ ਪੁਸ਼ਤਾਂ ਤੋਂ ਇਸ ਖੁੱਲੇ ਬੂਹੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਤਾਲਾ ਨਹੀਂ ਲਾ ਸਕਿਆ। ਜਿਹੜਾ ਤਾਲਾ ਲਾਵੇ ਸਾਡਾ ਚੈਲੇਂਜ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਉਹ ਜਗੀਰ ਦਾ ਜਿਉਂ ਹੀ ਬਣਾ ਗਿਆ। ਤੇ ਫਿਰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਲਾ ਤੇਰੇ ਇਸ ਵੱਡੇ ਬੂਹੇ ਨੂੰ ਮਾਰਾਂਗਾ ਤੇ ਤੇਰੇ ਜਗੀਰ ਦਾ ਉਹ ਚੋਰ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਲਈ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇਵਾਂਗਾ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਪੈਰਾ ਜਾਂ ਬਦਮਾਸ਼ ਆਦਮੀ ਤਾਲਾ ਲਵਾ ਕੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸ਼ਰੀਫ ਧੀ ਭੈਣ ਦਾ ਮਾਲਕ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਦਾ। ਓਏ ਪੈਣੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਰੱਬ ਨੇ ਕਦੀ ਮੈਦਾਨ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਇਹ ਮੈਦਾਨ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਜਿੱਤੇਗਾ ਗੈਰਤਮੰਦੀ ਜਿੱਤੇਗਾ। ਪਹਿਲੇ ਦੱਸੋ ਰਾਜੂ ਡਾਕੂ ਪੈਰੇ ਜਾਂ ਗੈਰਤਮੰਦ। ਓਏ ਜਿਹਨੂੰ ਇਸ ਜੱਗ ਚ ਮੂੰਹ ਤੇ ਕਾਲਾ ਕੱਪੜਾ ਪਾ ਕੇ ਟੁਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਉਹ ਕਦੀ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਤੇ ਫੇਰ ਅੱਗੇ ਵੱਧ ਕੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੈਦਾਨ ਲਾ, ਨਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਮਰਵਾਣਾ ਤੇ ਨਾ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਕਤਲ ਕਰਵਾ।
जे तू जित गया ते मेरे बंदे तेरी जगीर कदे नहीं आनगे, जे मैं जित गया ते मैं अपनी जगीर छड़ के चला जावांगा। ते यकीन रख, अज मैं तेरे असूलां दी इस हवेली कबर बना के जावांगा। असी तेरी कबर ते सारी जिंदगी दीवानी बलन देंगे राजू। तेरी वीरान कबर देख के मुड़ के कोई डाकू अपने कौड़े नोटी मार के साड़ी जगीर वाल मुंह नहीं करेगा। जहान पान ते तुम्हें वो जगह याद रखी जिथे राजू टिका सी। ये तेरा सिर्फ इंतकाम साढ़े नाले, फिर तू साढ़े बूहे ते भी आके साढ़ा सिर मांग सकनी है। ये तेरी जिद साढ़े असूला नाले, फिर सारा चक भी राजू बन के आ जाए, ये शमला नीवा नहीं कर सकता। तू कह सकना जगीदारा के तेरे पीछे बावा दी कंधे, मेरे पीछे सिर्फ कली कबर है। एक दिन आएगा जो वक्त की वाग मेरे हथा छोगी ते मेरे हाथ तेरे गिरफ्तार छोड़गे। ठीक है, तू साड़ी पावी सही, पर असी इस जगीर दी हर धी दे पियो वाल रखिए ते साड़ा सोले जिस घर धी जवान हो जाए असी उन बंदूक का तोहफा देने ताकि वो अपनी हिफाजत कर सके। इस बंदूक की दो गोलियां ने, एक तेरी धी दे दुश्मन लई जे दुश्मन सुरावर होवे ते दूजी तेरी धी लई। जिस धी ने तेरी बंदूक तोड़ दी है वो बेगैरतां दे हाथ भी तोड़ सकती है। पहला पड़ असी खैरत इस दित्ती हुई इज्जत कदी नहीं लई। ए साडा असूल है, साडी आन तेरे असूलां ते उच्ची है जगीरदारा। जदो तेरा गुस्सा लग जाए, तेरा गुरूर टूट जाए, तैने बंदूक याद आवे ना आवे, ए पियो जरूर याद आएगा। तू मेरा पियो ही नहीं, मेरे पियो दा कातिल है जहान खान, तैनू ते मैं हर वेले याद रखनी है। बरी कर देनी है, पर जगीर दी हद अपने जोर नाल टपनी पै जाएगा। चौधरी साहब बदरू जी, चौधरी साहब बालों नूं कहो साडे हुकम दी तामील करे। चलिया तीर नु मोड़ लेनिया,
तू की शायद है? मैंने नशन ले ताले पियो ने आप को राजता चुकरानी जी, तुसी मैंने माफ कर दियो। तू मेरी जिद का इश्तियार है, तैनू चौकिच बन के रखा। ए तेरी इक शाना दो बारी थले टिक है, ते तेरे इंतकाम तो बहुत नहीं है, ते जिन वेखनु तिना करा तो रखन ला की फायदा, जान दे तू। तुसी ठीक किया है, एनू की पता साड़ी शान दा। वाह मेरे नादर दिया कोड़िया, जिस तरह मेरा नादर शेर उस तरह तू शेर। ब्रेकल हाँ मेरे को नसया भी नहीं जाना। जिन्हें उधार लेना है ना दुश्मन है जिन्हें इंतकाम लेना है ना ही फकीर भी लगती है फिर को पूछे रंगू तान गुस्से ना कोर के वेखन की वजह की तेरे हर सवाल का जवाब तेरे किले से बद्दा मेरे पुत्र का घोड़ा है जे नुसद नाल बद्दा ही ता जे सोर नाल बद्दा ही ता खाल के मेरे अग्गे ला दे जहान खान तेरे गुस्से की समझ आ गई है भाई इंज लगता तो साड़ी जगीर तो बहुत दूर रहनी है साडा सत्ता पुश्ता तो सोले असी अपनी जगीर के चोर नू अपनी हवेली ची रखने हैं तेरे इस कोड़े ने साडे मजारे की फसल उजाड़ दी है कोड़ा अथरा सी जहान खान इसलिए मुंह जोर होके तेरी जगीर भी चावड़ी है असील कोड़े ते असी भी कदी सवारी नहीं की माई कोड़े का सवार कोड़े तो ज्यादा अथरा ही जहान खान फिक्र न करनी एक काठी ओदे ते भी पा लांगे तीन भी समझा ले ते आप भी समझ जा जहान खान आज मंगन आईया कल खा के ले जाऊंगी तेरे हालात बड़े तंग लगते ने एक हथ नाल टिकिया दो हथा नाल भी ना उठा सकिया ते पुत्तर नू कह दई इस कला तो सौ को दूर रवे तेरे डेगिया तरफ ते होंगे मुंडिया पर मेरे पुत्तर ते डेगिया सा भी नहीं लेंदे नहीं पुत्तर ते वहा ते फेर किसे मज के पाटन ते आ गए धोनी के हाथों में दर्दा शुरू हो गई ने पर तेरा पुत्र अजे तक नहीं आया वे पहले अपने पुत्र का जोर से देख ला फिर उन्हें आवाज भी मार लांगी ठीक है मदान दा मर्द नहीं मदारी लगा इस डांग नू जेड़ा पुट लवे ओनू हलाल दा मन लांगा
जेड़ा तोड़ देवे उनू अपना जोड़ मन लांगा। गल तेनू पूरा मजमा दसेगा, मेरे वीर दी गड्डी होई डांग अज तक कोई नहीं पुछ सकिया। तू इत्थे की लैणा ही है, जा तुर जा। माई दा मुंडा आएगा अपने पैरां ते चल गए ते जाएगा दूजिया दे मोढ़ियां ते। मजा फेरे वीरा के माई पुत्र दा कफन लैन मेरे पीछे पीछे आए। ऐसे तो नहीं होएगा, तू जा तुर जा। आओ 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 इस मुंजोर नू देखो, हर साल दो चार कुर्बानी दे बकरे ले आंदी है, शायद अज भी ले आई है, ते हर बार अपनी हार मन के साडे गले च हार पा के जांदी है। जे अज भी तेरी डांग ना पट्टी गई है ते अपना आप तेरे नाल आ जाए। ठीक है, पच ले। डिग पिया जे, ओ पानी दा छट्टा लाओ इनू। ओ पाप बेकार लाश, दानत ही एडे होए ते। मेरे डिगे पुत्तर आला सिर्फ इको ही कार च जम सकदा है, ते ओ ए मेरे प्यो दा कार। गल मेरी याद रखी होए, जिस तरह मैं तेरिया गड्डिया पुट सकना वा, ऐसे तरह एक दिन तेन भी गड देंगा। जे डांग पुट ली तेन मेरे सिर से तोड़ के वहा कि चलिया। जड़ी डांग मेरी बुढ़ी मां दे सिर चो लो नहीं कर सकी, ओने इस पाल नू की चीरना है। ओए असल औजार ते मेरे हाथ ने, ते फेर इना थानू डाकोए। मैं अपनी मां कोलो ए पुछ लवा के तेरे टोटे किने करने नहीं। पुत्तर वे गल दुश्मनी दी नहीं, कोड़े दी है। जहान खान कोड़ा आप पे दे दे, जिन्ने तेरे पुत्तर दी गड्डी आई डांग पट लिए, तेरे किले तो कोड़ा भी खोल के ले जाना। मानी फिर कोड़ा खोल के ले जाए। अरे मैं तेरा ये चा भी पूरा कर देंगा। ले मां, तेरे सामने मैं कोड़ा खोलन दी हाथ जोड़ी कर लगा। मां मुंह मेरे वाल फेर, जेड़ा साडे यार नु ललकारे ओ बच के नहीं जा सकता। अरे तू इतो दफा हो जा। तू साडे छोटे मुजरम पुत्र नु पना दिती है, असि तेन भी मुजरम समझ लिता है। जिस तरह और जगीर इच नहीं आ सकता, ऐसे तरह ये जगीर दी हाथ तेली पड़ रही या चल रहा था। ओ मैं आसो तेरे प्यो दा एहतराम कर। तू मेरा यार है हैदर। तेरा यार है ते दुश्मन अपने प्यो दा भी नहीं, जा चला जाए था। वे दुश्मन तेनू अपने बदन तो ज्यादा पारा लगे, तेनू मेरे पिंड वाल तोड़ दई। ओए तू भी नाल आ गई। मैं सत्ता तेना दे अंदर अंदर जिस किले तो कोड़ा खोल ले, उस किले ते तेरे यार नू भी बंद के जावांगा। तू आ ते सही, तेनू ठीक ठाक करके भेजा। ते ठीक ते अस दीदार ने आज इस यार नू किया।
नैन बने सुनियार। अज सुंदर सोना भर खिलिया मेरे नैन बने सुनियार। की काटा बाता सोचना जद कर लिया इश्क बपार। अज सोचा सोना भर खिलिया मेरे नैन बने सुनियार। हाथ बुला। हाँ है क्यों है छापा और क्या गया तेनू पाना तो तेन पता नहीं। अरे यार वो सरकार की कितनी सख्त है बाजी। तू अपने चिंता फड़े है तू प्यार करना आई है कि आगे तरन आई है तू शायद ही है भोकना दसा तेन। ए मैं वह सलाह रखी दी थी जिदे खामद की कब्र ते आज तक जहान खान ने दीवा नहीं बलन दिता। जिदी दहशत तू खौफ खा के आज तक मेरे लिए कोई रिश्ता नहीं आया। जे रब ने मैनू वर दे ही दिता तो तू क्यों सड़न लग पे पकाने। कुड़िए जहान खान का पुत्र किधरे तेन अपनी मलकियत से नहीं समझन लग पाया। मलकियत न समझता तो ओदी पैन हर दूजे दिन ओदा शगन भेजन दी धमकी न देंदी। ओए कामू ए टुटी डांग उन वखा के ते कह दवी ओए जदों भी शगन लेके आएगी चंज टक लांगा। हुण तक ते नादर दियां बावां लख के आ जानियां चाहीदियां सन। बावां ते नहीं आईयां पर ए डांग दा तोहफा आ गया जे। हेलो कौन है तू ਵੱਡਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲੀ ਦਾ ਚੱਲ ਚੱਲ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਕੁੱਤਾ ਕਮੀਨਾ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਚਮਚਾ ਤੇ ਰੇਸ਼ਮਾ ਦਾ ਵੀ ਚਮਚਾ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਡਾਂਗ ਦਾ ਤੋਹਫਾ ਭੇਜਿਆ ਤੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਕਲੀਫ ਹੋਵੇ ਸੁਬਹ ਦੁਪਹਿਰ ਸ਼ਾਮ ਮੈਨੂੰ ਚਾਹ ਨਾਲ ਖਾ ਲੈਣਾ ਸ਼ਿਫਾ ਦੇਣ ਵਾਲੀ ਰੱਬ ਦੀ ਦਾਤ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਅਕਸਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੁੱਸੇ ਦਾ ਦੌਰਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਪਹਿਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਡਾਂਗ ਨਹੀਂ ਇਹ ਡੰਡਾ ਪੀਰ ਹੈ ਤੇ ਡੰਡਾ ਪੀਰ ਵਿਗੜਿਓ ਤਿਗੜਿਓ ਦਾ। ਇਹ ਵਿਚਾਰਾ ਡੰਡਾ ਕਦੀ ਤੁਹਾਡੇ ਵੀਰ ਦੀ ਡਾਂਗ ਹੁੰਦੀ ਅਸੀਂ ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਸਮਝ ਗਏ ਆਏ। ਪਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਮਤਲਬ ਨਹੀਂ ਸਮਝਿਆ ਜੀ। ਮੈਂ ਡਾਂਗ ਦਾ ਤੋਹਫਾ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਚਪੇੜ ਪੈ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਜਦੋਂ ਰੇਸ਼ਮਾ ਤੇ ਨਾਦਰ ਦੀ ਮੰਗਣੀ ਤੇ ਲੱਡੂ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗਾ ਉਦੋਂ ਤੈਨੂੰ ਮਿਰਗੀ ਪੈਗੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਜੁੱਤੀ ਸੁਣਾ ਦੇਣਾ। ਚਲਾ ਜਾਏ ਜਿੰਨੇ ਡਾਂਗ ਤੋੜੀਏ ਉਹਨੂੰ ਵਾਪਸ ਕਰਕੇ ਕਹਿ ਦੀ ਕਿ ਜਿਸ ਰੇਸ਼ਮਾ ਦਾ ਉਹਨੇ ਖਾਬ ਵੇਖਿਆ ਹੈ ਉਹ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਦੀ ਜ਼ਿੱਦ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਸ਼ਗਨ ਲੈ ਕੇ ਮੈਂ ਪਹੁੰਚਣ ਵਾਲੀ ਹਾਂ। ਇਹ ਹੱਥ ਚੋੜੀ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਮਾਂ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਜਾਂ ਇਹਨਾਂ ਹੱਥਾਂ ਨੂੰ ਵੱਢ ਦੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਹੱਥ ਚੋੜੀ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇ ਦੇ। ਪੁੱਤਰਾ ਇਹਨਾਂ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਤੂੰ ਪੈਰ ਨੂੰ ਡੋਲੀ ਵਿੱਚ ਪਾਉਣਾ। ਜਿਸ ਦਿਨ ਡੋਲੀ ਕਰੋ ਰੁਖਸਤ ਹੋ ਗਈ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਮੂੰਹ ਆਪ ਖਾਨ ਦੀ ਜਗੀਰ ਵੱਲ ਕਰ ਦਿਆਂਗੀ। ਮਾਂ ਤੇ ਫਿਰ ਉਦੋਂ ਤੀਕਰ ਮੈਨੂੰ ਸਿਰ ਸੁੱਟ ਕੇ ਜੀਣ ਦਾ ਬਲ ਵੀ ਸਿਖਾ ਦੇ। ਜਿੱਦ ਸਿਰਫ ਇਹ ਸੋਚ ਕੇ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਪੁੱਤਰਾ ਕਿ ਤੂੰ ਅੱਜ ਤੱਕ ਮੇਰਾ ਅੱਖਾਂ ਨਹੀਂ ਮੋੜਿਆ। ਜੇ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਮਾਨ ਤੋੜ ਕੇ ਮੈਦਾਨ ਲਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੇ ਜਾ ਟੁਰ ਜਾ। ਜੇ ਵਾਪਸ ਨਾ ਆਇਓ ਤੇ ਲਾਡੋ ਨੂੰ ਮੈਂ ਆਪ ਖੋਲੀ ਮਾਰ ਦਿਆਂਗੀ। ਮਾਂ ਪਹਿਲੋਂ ਸੁਣੀ ਦਾ ਸੀ ਅੱਜ ਵੇਖ ਵੀ ਲਿਆ ਕਿ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਚੜ ਕੇ ਖੇਡਣ ਵਾਲੀਆਂ ਨਾ ਸੁਣੀਆਂ ਜਵਾਨ ਹੋ ਕੇ ਕਿੱਡੀਆਂ ਕੋ ਭਾਰੀਆਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਓਏ ਕੀ ਹੋਇਆ ਤੈਨੂੰ? ਉਹ ਬੇੜੀ ਸਾਡੇ ਦੋਵਾਂ ਦੀ ਡੁੱਬਣ ਵਾਲੀ ਏ ਆ ਰੱਜ ਕੇ ਰੋ ਲਈ ਏ। ਓਏ ਰੋਈ ਜਾਏਗਾ ਕਿ ਕੁਝ ਦੱਸੇਗਾ ਵੀ? ਉਹ ਦੱਸਣਾ ਕੀ ਏ, ਤੂੰ ਇਹ ਡਾਂਗ ਮੈਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹਨੇ ਡਾਂਗ ਨੇ ਸੂਲੀ ਤੇ ਚੜਾ ਦਿੱਤਾ। ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਇਹਦਾ ਝਾੜੂ ਬਣਾ ਲਾ। ਕੁਛ ਨੀ ਮਾਂ ਜੀ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਪੁੱਤਰ ਨੇ ਇਹ ਡਾਂਗ ਰੇਸ਼ਮਾ ਨੂੰ ਤੋਹਫੇ ਵੀ ਦਿੱਤੀ, ਰੇਸ਼ਮਾ ਨੇ ਬਾਨੋ ਨੂੰ ਤੋਹਫੇ ਵੀ ਦੇ ਦਿੱਤੀ, ਬਾਨੋ ਨੇ ਇਹ ਡਾਂਗ ਮੈਨੂੰ ਫੜਾ ਦਿੱਤੀ। ਲੈ ਭਾਈਆ ਫੜ ਆਪਣਾ ਤੋਹਫਾ ਵਾਪਸ ਲੈ ਤੇ ਨਾਲੇ ਬਾਨੋ ਦਾ ਇੱਕ ਪੈਗਾਮ ਹੀ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਰੇਸ਼ਮਾ ਦੇ ਘਰ ਸ਼ਗਨ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਉਹ ਚਿੜੀ ਅੱਗ ਪਾਲਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਉਹਦੇ ਤੇ ਦੋ ਅਥਰੂ ਜ਼ਰੂਰ ਸੁੱਟ ਦੇਗੀ। ਪਰ ਮੈਂ ਮਜਬੂਰ ਹਾਂ ਕਾਮੂ, ਇਸ ਲਈ ਕਿ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਮਰਦ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀ, ਹੁਣ ਔਰਤਾਂ ਦੇ ਤਾਨੇ ਵੀ ਸੁਣਨੇ ਪੈਂਦੇ। ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਇੰਨਾ ਵੀ ਪਾਰ ਨਾ ਰੱਖਣਾ ਕਿ ਉਹ ਸਿਰ ਸੁੱਟ ਕੇ ਚੁੱਕ ਲਵੇ। ਉਹਨੇ ਰੇਸ਼ਮਾ ਨੂੰ ਪਰੇ ਮੈਦਾਨ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦਿੱਤੀ। ਸੋਚ, ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੀ ਮੰਗ ਨਹੀਂ ਵਿਆਹ ਸਕਦਾ ਉਹਨੇ ਪਹਿਣ ਕੀ ਵਿਆਹਣੀ। ਬਿਲਕੁਲ ਸੋਚਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਮਾਂ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਟੁੱਬੀ ਮਾਰ ਕੇ ਸੋਚੋ, ਸ਼ਾਇਦ ਕੋਈ ਹੱਲ ਨਿਕਲ ਆਏ। ਜੇ ਹੱਲ ਨਾ ਨਿਕਲੇ ਤਾਂ ਦੋ ਚਾਰ ਬੋਰੇ ਰੇਤ ਤੇ ਨਿਕਲ ਆਏ। ਇਹਦਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੱਲ ਹੈ ਕਾਮੂ,
नादर ने हैदर नाल जुत पा लिया तो वो भैन नाल मैं जुत पावा कुड़िए शगन लिया मैं रेशमा का रिश्ता लैन जावा मैं जहान खान की जिद से जोर तोड़न आई हाँ सिर्फ मेरा पुत्र तोड़ सकता है तो फिर समझ ले पैना मैं अपने पुत्र ने तेरा पुत्र बनाना आई हाँ तू पहले ना सोच लई कि रेशमा मेरे वीर दी सी ते तू हां करी या ना करी असी नु ले जाने कुड़िए ए गल तू नादर दी मां दे सामने कह रही है ते एडे यकीन नाल कह रही है नी यकीन है सी ते शगन दे जोड़े नाल लेके आई हां रख दे वे रह गई ब्याह दी तारीख ते मैं ओ नादर दी मां कोल वा पूछ लांगी मां जी कुड़ी एक ते मुंडे दो मेरी मनो ते पता की करो तुसी कुड़ी नसा दियो बकवास बंद कर ले अल्लाह रखी जे तू कमे ते मैं अपने पुत्र दे शगन रख जावा तेरे बुए ते जड़ी भी जंज पड़ गई ही उन दे दे ए मेरी पीए कोई लवारस मकान ते नहीं एने किदी टोली च बैठना है ऐसा फैसला मेरा पुत्र शारू करेगा किथे वे तेरा यारू जदों भी किसी पिंड डाका पैंदा है मैं हर यार नूं अपना पुत्र समझ के पछाणन जानी हां पर पता नहीं कदों यार ने इस जगीर च धमाका करना है बदल लो या सानू गोली दा आर्डर लै लो ओदे घोड़े दे पिछे नस नस के असी थक चुके हैं ऑल राइट कल तानू गोली दा आर्डर भी मिल जाएगा ते ओदे सिर दा इनाम भी 1,00,000 रुपए कर दिता जाएगा देख ले चाचा प्यो दा इनाम 25,000 रुपया ते पुत्र दा इनाम 1,00,000 रुपया ते तेरा वादा भी सी चाचा जदों मैं प्यो तो वड्डा डाकू बनांगा तू मैनु मेरे प्यो दा कातल भी दसेंगा प्यो दी कबर भी कबर दा पुछन तो पहला मैं तेनु एक पिंड दसांगा पुत्रा उस पिंड नु लुटेंगा ते तेनु तेरे प्यो दी कबर दा आपे ही पता चल जाएगा ते फेर इना पैरां ते मेरा मुंह उस पिंड वाल कर दे चाचा ऐस सफर ते जान वाले कदी कदी नहीं भी वापस आंदे पुत्रा मैं तेनु भेजन तो पहला एक जशन करांगा जबरू मेरे पुत्र नू नजरे पात तो बचाने ले किसे भाई दा इंतजाम कर आए याद भी हो जे ओ शेर सरदारो आया तू मर मौजा लग जा
छेती हो सकता ही मेरे कोड़े का मुंह उस पिंड वाल कर दे जिस पिंड नु लुट के मैनू मेरे प्यो की कबर प्यो के कातल का निशान मिलना दारिया सरदार हां तू पहले वादे ते पूरे कर जड़े तू इस यार नाल कीते सन सरदार हां मैं ते सिर्फ जिदे मोढे ते हथ रखा ओनू कदी तत्ती वाह नहीं लगी तू मेरा यार होके क्यों परेशान हो गया मेरा दुश्मन सरहद चो इलाका आउट होके तेरे इलाके च आ रहा दारिया ओए तू ना भी दसदा सानू अपने इलाके तेरे दुश्मन की खुशबू आ जानी सी ते उस दिन असी ओदी रसीद कर देनी सी पर दारिया मैनू अपना दुश्मन जिंदा चाहिए ले, वो दी तस्वीर
बरदारिया एनू हद पार लग्या दो गल्ला याद रखी। पहली है कि हैदर दे बंदियां दे पैरे जा रहे हैं, ते दूजी है इदी कण पिछे जहान खान दी पूरी जगीर है। हैदर मैं चुक के लेवांगा पुत्रा। जिस पानी दी तह दा पता ना होवे उदे विच छाल नहीं मारेगी। आप जान तो पहला वो बावां ते असमाल है जिन्होंने प्यू दी कबर तक तेरे नाल जाना है। पैर पहले उठे सब तो कमजोर बांध जावेगी चाचा। ओ लड़के या सुरपुर हमारा जान। मंगल खान तेरी कंध जरा देर नाल कच्ची हुई। ओ यारा जी ऐसे ही तो तुम्हारा दूसरी पे फखर नहीं करता है। कसम बा खुदा काला पहाड़ एक तरफ तुम्हारा दूसरी दूसरी तरफ। अरे हम पहाड़ को तो इलता देखा है पर तुम्हारा दूसरी को डूलते नहीं देखा है। अल्लाह ना जकावे अल्लाह ना जकावे। पहाड़ा दे पैरां विच पुचाल आंदे ने मंगल खान। हैदर दे सिर ते बदल नहीं गजदा डोल की नहीं सकता। पर यार जी ये सब बताओ कि तुम्हारा इस मेहमान पर किस खंजीर ने हमला करने का जुरत किए। मंगल खां तू दुध पी के पिंड दे किसे कार दी छत ते चढ़ के सो जा। तेरे दुश्मनों नु मैं आप लब लांगा। अरे मैं खाली कोड़ा पेटियां ते मामा दुध पींदे बाल खोड़े ते पा दें। तुसी अपने वजन तो बस असला लेके जाओ ते खाली आ जाओ। ए मेरी जिंदगी पहली बार होया मैं खीर कर देंगा। मरण तो पहला मन मेरे दुश्मन की दलील दस है। पुत्रा मैं तेनु पहले भी समझा चुकिया वा जिस पानी दी तह दा पता ना होवे उहदे विच छाल नहीं मारेगी। चाचा ही बन के रहो चाचा बहुता चलाक ना बन नहीं तो औखा होएगा। ऐसी दस मेरे की कबर कितने वे मैं तवे सफर एक दिन तय करना चाहना वा। मैं तेनु पहले भी कह चुकिया वा वड्डा जोड़ पाण तो पहला पहला छोटे छोटे जोड़ टाने पैंदे ने। जा सरदार खां दा दुश्मन लै गया। तू मेरे प्यो दी कबर दा नक्शा बना के रखी चाचा। मैं यार दा दुश्मन ओदे यार समेत चुक के लै आणा।
सामने इस लिए रख दिता है कि इस पिंड का प्यो सानू माल दे बदले माल आप दे के जाएगा ते हर बूहे के सामने करदा मालक इसलिए खलोता है कि तेनू मंगल खान जान लई साडियां लाशां तो लगना पड़ेगा। लहू ते लाशां ने अज तक मेरे वाले चिट्टे नहीं आन दिते। नहीं नहीं, एक आदमी के लिए इतना सारा आदमी नहीं मर सकता। चलाक नहीं मंगल खान, नहीं जे तेनू कुछ हो गया ते मुड़के कोई मेहमान साड़ी छाते पना नहीं लगेगा। और हम तुम्हारा मेहमान नहीं है बाबा, नहीं है, हम हैदर का मेहमान है। और हैदर ऐसा मर्दूद लोग का मुसलमान बनाना बहुत अच्छी तरह जानता है। और चलाक करे हम तेरी बाह हैदर आप मेरे हाथ से देगा। मेरे वाल कंड करके अपना मुंह उस कंड वाल कर ले जिस कंड पीछे हैदर बैठा है। और डाकू सादे होश का दवा करो होश का। हमारा कमर तो हमारा दोस्तों ने नहीं देखा है, दुश्मन कैसे देख सकता है। तो मैदर को देखना चाहता है तो हमारा छाती में सुराख करो। कसम खुदा तुम्हें एक एक सुराख में सौ सौ इधर नजर आएगा। लगता है तेरी रसीद कट के हैदर तक पहुंचना ही पड़ेगा। नहीं पुत्रा, नहीं पुत्रा। वे मैं सुने तेरी सूरत देख के मावा तेरे तुम बाल डिग पे ने। मेरी सूरत देख के तेरे तुम बुल्लू क्यों डिग पी है? मैंने पहली बार किसे मां ने पुत्र के ही मां। मैं से हर डाकू नू पुत्र समझ के लगती रही हूं। अज इस जगीर च ਵੀਹਾਂ ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਡਾਕੂ ਮਿਲਿਆ ਤੇ ਇੰਝ ਲੱਗਿਆ ਜਿਵੇਂ ਯਾਰੋ ਜਵਾਨ ਹੋ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਣ ਖੜੋਤਾ ਹੈ। ਯਾਰੋ ਕੌਣ ਯਾਰੋ ਮਾਂ? ਤੂੰ ਯਾਰੋ ਤੇ ਨਹੀਂ ਪਰ ਤੈਨੂੰ ਸਾਹਮਣੇ ਖਲੋਤਿਆ ਵੇਖ ਕੇ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਲਈ ਯਾਰੋ ਭੁੱਲ ਜ਼ਰੂਰ ਗਿਆ ਹੈ। ਤੇ ਯਕੀਨ ਕਰ ਲੈ ਪੁੱਤਰਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਰਿਸ਼ਤਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਵੇਗਾ। ਰੱਖ ਸਕਣਾ ਤੇ ਇਸ ਰਿਸ਼ਤੇ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਰੱਖ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਇਸ ਪ੍ਰਾਹੁਣੇ ਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦੇ। ਜਾ ਮਾਂ, ਤੇਰੇ ਕਹਿਣ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਮਾਫ਼ ਕੀਤਾ। ਜੇ ਇਹਦੇ ਬਦਲੇ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣਾ ਸਿਰ ਵੀ ਦੇਣਾ ਪਿਆ ਨਾ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਦੇ ਦਿਆਂਗਾ। ਮੇਰੀ ਪੂਰੀ ਗੱਲ ਤੇ ਸੁਣ ਜਾ। ਵੀਹਾਂ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਖਾਲੀ ਮੇਰੇ ਹਸਤੀ ਵਿੱਚ ਤੇਲ ਤੇ ਪਾਉਂਦਾ ਜਾ। ਮੈਂ ਇਹੋ ਸਮਝ ਲਾਂਗੀ ਮੇਰਾ ਪਿਛੜਿਆ ਹੋਇਆ ਯਾਰੋ ਘਰ ਵਾਪਸ ਆ ਗਿਆ। ਤੇਰੇ ਘਰ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਚਾਨਣ ਹੋਵੇਗਾ ਮਾਂ, ਮੁੜ ਕੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਹਨੇਰ ਕੀਤਾ ਉਹਦੇ ਆਸੇ ਪਾਸੇ ਹਨੇਰ ਪਾ ਦਿਆਂਗਾ। ਆਪਣਾ ਆਪਣਾ ਸਮਾਨ ਚੁੱਕ ਲਓ ਪਿੰਡ ਵਾਲਿਓ, ਇਹਦੇ ਬਦਲੇ ਮਾਂ ਦੇ ਦੀਵੇ ਲਈ ਤੇਲ ਲੈ ਆਓ ਤੇ ਸਮਝ ਲਵੋ ਅੱਜ ਦਾ ਡਾਕਾ ਮਾਂ ਦਾ ਘਰ ਰੋਸ਼ਨ ਕਰਨ ਲਈ ਮਾਰਿਆ। ਬਸ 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 ਡਾਕੂ ਯਾਰਾ, ਅੱਜ ਤੇ ਹਮਾਰਾ ਤੁਮਾਰਾ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਖਤਮ ਛੋ ਔਰ ਦੋਸਤੀ ਜਾਰੀ ਛੋ। ਓ ਯਾਰਾ ਜੀ, ਤੁਮਨੇ ਇਸ ਮਾਂ ਕੋ ਇੱਕ ਬੇਟਾ ਦਿਆ ਹੈ ਔਰ ਅਬ ਯੇ ਬੇਟਾ कसम को खुदा इस माँ का घर रोशन करेगा और इसका एक एक दुश्मन को ढूंढ ढूंढ के मारेगा, ढूंढ ढूंढ के। तेनू पहाड़ा का पत्थर समझ के राह विचों उठाने लगे था पर तू तो हीरा निकलिया। चंगा मां, रब राखा। रब राखा। ਪੁੱਤਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਰ ਵਿਛੜੇ ਤੇ ਪੁੱਤਰ ਵਾਂਗੂ ਲੱਗਾ। ਤਾਰਿਆ, ਮੇਰਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਕਿੱਥੇ ਹੀ? ਤੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖਲੋਤਾ। ਮੈਂ ਮੰਗਲ ਖਾਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤਾਰਿਆ। ਮੈਂ ਸਮਝ ਰਿਹਾ ਵਾਂ ਸਰਦਾਰ ਖਾਨ, ਪਰ ਤੂੰ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਦਾ ਪਿੱਛਾ ਕਰਨ ਲੱਗਿਆ ਯਾਦ ਰੱਖੀ ਉਹਦੀ ਕੰਨ ਤੇ ਮੇਰਾ ਹੱਥ ਸੀ। ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਪਤਾ ਸੀ ਦਾਰਿਆ, ਹੈਦਰ ਦੇ ਖੌਫ ਤੋਂ ਤੂੰ ਮੰਗਲ ਖਾਨ ਦਾ ਸੱਜਣ ਬਣ ਕੇ ਵਾਪਸ ਆਏਗਾ। ਪੱਕ ਨਾ ਆਏ
ओनू माफ करन दा हुकम मैनू एक मां ने पुत्र कह के दिता ही ते मैं पुत्र बन के मन लिया ही। उस मां तो पहले मैं तेरा यार सा लाया। ओए तू मेरा प्यो भी हुंदा ते मैं अल्लाह रखी दा मान जरूर रखता, पर ए तेरा मेरा मुआहदा सी दारिया कि तेरे इलाके च मेरा दुश्मन ते मेरे इलाके च तेरा दुश्मन नहीं रह सकता। ओनू ए सा साडी मां ने बख्शे नहीं होए ते जे हुण ए सा बचाण लई सानू अपने सा भी देने पै ते असी अपनी रसीद भी कट देनी। कोई गल नहीं दारिया, मैं ये सोच के वापस तुर चलिया वा कि जगीरी मेरे दो तो तीन दुश्मन हो गए ने। तीन सौ भी हो जान सरदार हां ते हुण इस कंध पिछे लुक जान गए। चाचा हुण तुम ही अपना वादा पूरा कर, मैं अपने प्यो दा इंतकाम लेना चाहना। पहले अपनी मां दा मान ते रख लै पुत्रा, प्यो दी वारी उस तो बाद आवेगी। जिन्ना मर्जी चली जा चाचा, मेरे दिल नू पूरा यकीन है। खाली दीवे नू तेल दिता है। दीवा तेरे खाबा वांगो टुटण लग गई। मंगल खान तू भी चले गए रर, तो मंगल खान अपना खून देने से भी दरेग नहीं करेगा, क्या समझा हुआ है? ओए पठाना, मेरे सामने तू दुश्मन बढ़ के आखलता है। ओए हम अपना इस माँ के लिए तुम्हारा दुश्मन बनकर इतनी मर्तबा सामने आएगा कि तुम गिनती भूल जाएगा और दीवा दीवा करता फिरेगा। जे गले ते फिर हुण तेरा कतल मेरे ते वाजब हो गया। वो ती डाटर ना करते गोलियां चला हुआ है। एदा फैसला वक्त करेगा कि तू डिगने या वो दीवा पूछ दे। नहीं वे पुत्र नहीं, ए मैदान ते मेरे शारू निराना है। जे जे से सिर्फ दीवे दिए दीवा मैं आप बुझा देनी हूँ। तो या खुदाया तू तू तो चला जा, चला जाए तू। तो एतबार तो करके देखता माँ, कसम बो खुदा अगर हम तुमको तुम्हारा यारू न बुला देता तुमको बिठा ना मानता। सुनो ए, मैं ए फूल तोड़ के ले जाना। ए फूल तोड़न लग गया वो हाथ भी याद रखे जिन्ना तेरी डांग पर। सब तुम पहले सदा उसे नु भेजना है मुंह जोरे, चढ़ दे चन दी पहली नु शगन भेज देने ने। ओए ओए तुम क्यों परेशान हो गया मां? वो इसका तड़ी मड़ी से ना घबराओ, मंगल खान को तो तुमको बिल्कुल फिक्र नहीं होना चाहिए। तुम इस यकीन के साथ हमारा बैंड का रिश्ता जिधर जाओ करो कि अगर मंगल खान को अपना सिर भी देना पड़ा तो वो सिरे वाले का सिर बचा के रखेगा। अच्छा माँ पमखद खा, अभी हम जाते हैं। यारू दे आंधी से छाड़ते माँ ते सोच के मेरा रिश्ता कर दे कि जिस मां दे सिर हैदर दी डांग टूट गई सी उस पुत्र दी जंज देख के हैदर दा मान भी टूट जाएगा। तू ठीक कहनी धीए, जिदे लई कदी अपना बुआ आप बंद कीता सी अज ओदा बुआ अपने हथी खोलांगे। माफ करन पैणा मैं। तू नाम ही दस्या ते मैं समझ गई हूँ अल्लाह रखिए कि तू सिर नीवा करके मेरा बुआ क्यों खोलिया। बह जा। इस तरह घर आके तियां देन दी रस्म ते नहीं पैना, पर पानी जदों सरों लंघ जाए ते मजबूरन सहारा लेना ही पैंदा है। काम खुशी दा करन आई है ते गल्लां दुख वालियां कर रही हैं। शगन करन तो पहला मैनू घर ते विखा जिदे मालक ने तेनू करन निकलन ते मजबूर कर दिता है। ब्याह दियां शर्तां सुनेगा ते तेनू मेरे दुखां दा पता भी लग जाएगा ते दुख बनाण दा बल भी आ जाएगा। शर्तां इत्थे नहीं, तेरे घर आके पुछांगी। अल्लाह रखिए ते शर्तां दसन लगियां यकीन रखी
कि पूरियां करके जंच चाड़ांगे। ते फिर तू आपे दस्ते पैना शगन ते मेहंदी लैके कदों आ रही है। असी ते कदी दुश्मन नूं भी लंबी तरीक नहीं दित्ती, सजना नूं किवें दे सकने आ? मेहंदी अज रात ही आवेगी। ते फिर जा लाडो, पिंड दीआं सारीआं कुड़ीआं नूं सद्दा दे आ, अज साडी नूं दी मेहंदी जानी है। अच्छा मां।
ਕੋਈ ਜਾਵੇ ਉਹਦੇ ਵਰਗਾ ਚੱਲ ਗੈਰਤ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਵਖਾਵੇ ਨੀ ਮਹਿੰਦੀ ਸਾਡੀ ਤਾਂ ਸਜਦੀ ਸਦਾ ਮੋਟੀ ਪੱਜੇ ਪੁੱਛਣ ਕਾਵੇ ਨੀ ਮਹਿੰਦੀ ਸਾਡੀ ਤਾਂ ਮੈਦਾਨ ਵਿਚ ਤੇਰੇ ਵੀਰ ਦਾ ਜ਼ੋਰ ਤੋੜ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਚੰਜ ਚਾੜ ਕੇ ਉਹਦੀ ਸਿੱਧ ਵੀ ਤੋੜ ਦਿਆ ਦਾਵੇ ਸੋਚ ਕੇ ਕਰ ਬੁੱਢੀਏ ਜੇ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਦੀ ਜ਼ਿੱਦ ਨੂੰ ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਮਹਿੰਦੀ ਲੱਗੀ ਪੁੱਤਰ ਮਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਮਾਂ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਲੱਭਦੀ ਰਹਿ ਜਾਏ ਵਿਆਹ ਦੀਆਂ ਸ਼ਰਤਾਂ ਦੱਸ ਲੈ ਰੱਖੀਏ ਮੈਂ ਹੁਣ ਆਪਣੀ ਨੂੰਹ ਨੂੰ ਮਹਿੰਦੀ ਲਾ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗੀ ਮਹਿੰਦੀ ਲਾਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਸੋਚ ਲਵੀ ਜੇ ਚੁੱਕੀ ਗਈ ਤੇ ਫੇਰ ਰੱਬ ਦੀ ਸਾਂ ਤੇਰੇ ਸਮੇਤ ਵਾਪਸ ਆਈ ਨੀ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਤੱਕ ਸਾਡੇ ਕਿਲੇ ਤੇ ਬੱਧੀ ਘੋੜੀ ਨਹੀਂ ਖੋਲ ਸਕਿਆ ਹਵੇਲੀ ਚ ਡੱਕੀ ਹੋਈ ਰਨ ਕਿਵੇਂ ਵਾਪਸ ਲਿਆਏਗਾ ਇਹ ਵਿਆਹ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਤੇ ਆਖਰੀ ਸ਼ਰਤ ਹੈ ਸਾਬਰਾ ਜਾ ਕੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦੇ ਸ਼ਗਨ ਦੇਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਘੋੜੀ ਵਾਪਸ ਲੈ ਆ ਕਾਮੂ ਜਾ ਕੇ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦੇ ਸੂਰਜ ਚੜੇ ਤੇ ਜਹਾਨ ਖਾਨ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਚ ਹਨੇਰ ਪੈ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤੂੰ ਸੋਚਦਾ ਸਾਂ ਜਿਸ ਜਗੀਰ ਵਿੱਚ ਹਰ ਘਰ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੁੱਲਾ ਰਹਿੰਦਾ ਉੱਥੇ ਪੈਰ ਰੱਖਾਂਗਾ ਤੇ ਬੋਟੀ ਬੋਟੀ ਹੋ ਜਾਵਾਂਗਾ ਪੈਰਾਂ ਇੱਥੋਂ ਜ਼ਮੀਨ ਨਿਕਲ ਜਾਏਗੀ ਸਿਰ ਤੇ ਅਸਮਾਨ ਡਿੱਗ ਪਏਗਾ ਇੱਕ ਤੇ ਤ੍ਰੇੜ ਪੈ ਜਾਏਗੀ ਪਰ ਜੇ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਸਾਹਮਣੇ ਮੋਟੇ ਮੋਟੇ ਕਾਟਿਆਂ ਵਾਲੇ ਦੀ ਥਾਂ ਤੇ ਇੱਕ ਕੁੱਤਲੀ ਨੇ ਆ ਜਾਣਾ ਇੰਨਾ ਲੰਮਾ ਸਫ਼ਰ ਕਦੀ ਵੀ ਨਾ ਕਰਦਾ ਨੀ ਤੇ ਇਸ ਮੈਦਾਨ ਤੱਕ ਆ ਜਾਣਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਤੱਕ ਵਾਪਸ ਜਾਣਾ ਬੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਫਾਇਦਾ ਇਸ ਵੱਡੇ ਸੂਰਮੇ ਨੂੰ ਓਏ ਜਗੀਰ ਛਰ ਬਾਰੋ ਨਵੇਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਾ ਸਿਰ ਜਾਨ ਖਾਨ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਮਾਰਦਾ ਔਰ ਤੂੰ ਜਾਨ ਖਾਨ ਦੀ ਧੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਿਰ ਉੱਚਾ ਕਰਕੇ ਕਿਵੇਂ ਖਿਲੋਤਾ ਹੋਏ Thank you.
लकीरदार नहीं है तेरी चकीर इस कोई और सुरमा है क्या कोड़ा ले जावा याद रखी जेड़ा समुंदर चुप कर जाए और बड़े बड़े जहाज डूब देंदा है अपने घर तो लेके तेरे बुए तक हर कंध टा दी है जगीरदार नहीं है इस बुए तो लेके तेरे बुए तक एक कंध भी है जिन्हू कियामत ही टूट बजने भी नहीं देखना ते फिर कंध लिया के मेरे सामने खड़ी कर दे मुठियारे मैं अपनी मां को जान लगन मां को पहुंचेगा ते फिर मनांगी तेरे दे पहुंच ते मैं तेरे तो पहला अपनांगा आ गया ओए सवेली विचों तेनू बच्चा भी नहीं मिल सकता तू घोड़ा लेना ओए जे तेरे प्यो दे पालतू कुत्तियां दा पार चुक लिता है ते तेरा भी चुक लांगा ओए पार ते खोता भी चुक लेंदा आज तू एथों अपना आप चुक के ले जावेगा ते मन्नांगा ना ओए तेरियां बजियां खोल दितियां ने तेरियां गड्डियां पुट दितियां ने और नीवी पाके अपना नक डोब लाए ओए मेरियां बन्नियां जिन्ने जिन्ने खोलियां ने वो अपनियां बावा एथे रख के आप भी एथे ही रह गए ने यकीन नहीं आंदा उधर वे देख लिए जिस तरह मैं इना नू ठीक ठाक कीता है उस तरह मैं तैनू भी ठीक ठाक करांगा ओए ना ना दिया मावा नू इबरत दे निशान वेखण दा हौसला पिया ते ना ही ना दिया पैरा विच जगीर दी हद पार करन दी जुर्रत होई तू किवें जा सकना है मेरी धी सिर चुका के नहीं जी सकती हैदर रस्म दे मुताबिक मैं अग बालने लगा चलू जी चौधरी साहब अग बाल दे आग पुजन तो पहला पहला मैं नाजर दियो बात चाहिए दिए जिन्हें मेरी हवेली का किला पुटे दो अग नामी बालदा चौधरी ते तेरे पुत्र ने मेरे सामने सेकनल सड़ जाना सी ए अग न वेख नादर जड़ी मेरे प्यो ने बाली है ओ अग वेख जड़ी मेरी हिक ते अखा विच बल रही है ते जिन्हें सिर्फ तेरे लहू नाल गुजरा है अग बुझती जा रही है आ,
सुत चुकी है। त्याग भोजन के नाल नाल इंतकाम भी मुक्य है। नहीं तो इंतकाम शुरू होने लगा है। अब्बा हट जा। नहीं तेन चंगी तरह पता है असी बेअसूली बेइंसाफी पसंद नहीं करते। पुत्रा इस पग नू लैके इस जगीर की हद तो 7 दिन के अंदर पार हो जाएगी कि असी अपनी हवेली ताला आप ला दिया। जहान खान तेरे इस पग नू लैके तेरे जगीर चो इंज निकलांगा जिमें मक्खन चो बाल निकलता है। ओए हैदरा ताला बनवा छड़ी। ओए तकदीर दी तत्ती वाज चलन लगी हूं। वीरा अग पुजी नहीं होए और भड़क पई है। सारे पिंड ते खुले ने गाजी मर्दा जिस कर जो तेनू गैरतमंद दी खुशबू आवे उसे कर च ले चल। उसे कर च ले चल। तुम घूमे और तुम्हारे पीछे कौन लगा है? गैरतमंद बहुते सवाल नहीं पूछते होते। मेरे पीछे आने वाले को हर सवाल का जवाब पूछ रहे। मंगल खान मेरा दुश्मन तेरे को? दुश्मन का तो हमको पता नहीं आ रहा जी। हमारा घर में हमारा मेहमान है और हम उसका मेजबान है। और मेरा यार होके दूजी बारी तू दुश्मन बन के मेरे सामने आ खड़ोता है। जिन्हों तू बचा रहे है वो तेरा मेहमान नहीं मेरा दुश्मन है। उदे कोल मेरे प्यो दी पग थी। ओ यारा जी तुम पग का बात कर दे। उसके पास अगर तुम्हारे बाप का सर भी होता तो हम नहीं देता। नहीं देता। मंगल खान आहिस्ता बोलो हैदर। ये तो दोस्ती बदनाम हो जाएगा। ओए के हो जा दोस्त है तू के हो जा दोस्त है। कदी दुश्मना दे दीवे बालना है कदी दुश्मना नू अपने घर च बना देना है उदे सिर बचाना है। इतना अथरा ते औखा क्यों हो गया है पठाना? ये बात हमारा गुटी में पड़ा है दर कि हमारा घर में हमारा दुश्मन भी मेहमान आए तो हम उसका पैरा देता है। अपने उसूल अपने कोल ही रख मंगल खान। ए ना हो दे दुश्मन ले जावा ते दोस्त को आ बैठा। हैदर अगर अपने घर आया हुआ मंगल खान को तुमने उसका दुश्मन के हवाले नहीं किया था तो फिर मंगल खान अपने घर आया हुआ मेहमान को तुम्हारे हवाले कैसे करेगा?
नहीं करेगा यारा, नहीं करेगा। मंगल खान, मेरा दुश्मन मेरे हवाले कर दे, नहीं तो मेरे हाथों दोस्त मर जाने। दोस्त अक्सर मर जाते हैं दोस्त, पर दोस्ती हमेशा कायम रहता है, हमेशा कायम रहता है। राजा मंगल खान बाजा। ओए मेरा दुश्मन तेरी वजह नाल नस्या है, मंगल खान तेरी वजह नाल। और याद रखी अज तो बाद तू ही मेरा दुश्मन है, तू ही दुश्मन है। परवरदिगारा, जब तक मेहमान हमारा अमान में था हमने उसका हिफाजत में कोई भी मानी नहीं किया, और अब वो तेरी अमान में, अब तू ही उसकी हिफाजत करेगा मेरा मौला, तू ही उसका हिफाजत करेगा। जगीरदार पग लिया के साथ तेरी जिद पूरी कर देती है, हुन तुम अपनी जबान ते कायम रही मां। तीए पिछले दरवाजे चो निकल जा, एदे हाथ च पग, एदी मौत है। जगीरदार दे बंदे सारी कुत्तियां नूं इहदा पुछा करदे होंगे, जल्दी कर निकल जा। निशान ते मिट जाएगा, लाश किथे लुकाएंगे? लाश कड़ी लाश ते किदी लाश? बुड्ढी जिद नु जे मेरी गल समझ ना आई ते बहुत ही पछताएगी। दस नादर किथे लहू ते निशान छटके तेरे प्यो दी पग लैके टर गया। एक बारी फिर सोच ले माई, कुछ देर बाद तू मैनू नादर आप देना है ते मैं नहीं लेना। तेरा शक जिस तरह भी दूर हो सकता है कर ले। मैं तेरे घर नू अग ला दिया। ला दे अग। नहीं नहीं, मैं तेनू मोहलत देना, सोच ले फिर सोच ले। इस अग दे सेक विच तू भी सड़ जाएगी। ला दे ला दे ला दे अग। जे तू अग ला सकना है ना तो कोई बुझाने वाला भी आ जाएगा। देख लांगा तेरे दीवे बालड़ा ले कदों आंदे ने। खाता तुसी इत्थे पानी पी रहे हो, उधर तुहाडी इज्जत दा कुट भरिया जा रहा है। ओ क्या कहता हुआ, तुहाडी मां नूं तुहाडा यार हैदर चुक के हवेली में लै गया। कद भी छोटा काठ भी छोटा, ते इन्ना वड्डा बुआ इन्नी छोटी लत नाल खोले। ये लात तेरे लात पे रख के तेरे को चीर के आसमां तक पहुंचेगा, जिसका दीवा बुझाने के लिए तू हर दूसरे दिन औरतों की तरह फूके मारता है। ओक नाल ते तू ही उठ जाना है ओए, चिट्टे रंग दी बिद्दी तेस बहार नू पंजे मारण आई है। ची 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 ची, वह पंजे नहीं, हम तुम्हारा पूरा टप्पर मारने आया है। हमारे माँ से माफी मांगकर इसको हमारा बराबर खड़ा कर दो। अगर मैदान लग गया तो कसम तो खुदा इतने बड़े टोल का पोल एक मिनट में खोल देगा। किन्ने सिखाए तैनू गजना मेरे तोते, ते बसना
तैनू मैं सिखाऊंगा। इस छत हेठ बैठ के इंतकाम नहीं लेना, इंसाफ होंदा। ते इंसाफ ए वे कि तू मैदान जितने लिए एक माई दे मोड़े ते बंदूक रख के अपनी बुजदिली का इश्तिहार ला। बुजदिल हो सी जरा मेरे कौड़े की तमक सुन के दौड़दा दौड़दा इस माई दे पिछे जा लुकिया। हुण ए ते की एदा पूरा पिंड भी इस माई का पुत्र बन के मेरे सामने आ जाए ते मैं नादर की नस्ल मुका के फिर इस माई नू छड़ांगा। अब्बा जी बस कराए। अब्बा जी अब्बा जी, अब हम अपनी माँ को लेके जाता है और अगर तूने रोकने का कोशिश किया तो कसम पर खुदा तेरे को भी ले जाएगा और जाके छोड़ेगा इलाका गैर में। हर बार सौ ते गोडा रख के सिर नीवा कर देना है। ए न होवे मेरी जिद दा धक्का तेरी जगीर ते गलत सुला नू बज्जे ते डिक मेरा प्यो पवे। कोई भी आज तुम तो पहला पुत्रा याद रखे, पहाड़ जिले भी बुढ़े हो जाते मिट्टी दे नहीं होते। पठान नू भुल के नादन नू लबो चौधरी साहब, पठान दे सिर तो तुहाडा साया उठण दी देर है, उदा दुश्मन उदे सिर ते आ पहुंच जाएगा। ए लो जी शुक्र अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने बाह बचा दी थी। इन्हें तो पूरी कोशिश की थी तू टुंडा हो जाए, वो तो रब की दात ने बचा लिया। ए वेखो ए पहला हकीम वेख्या जेड़ा दवाइयां देंदा नहीं दवाइयां चलांदा। बकवास ना कर ओए जिन्ना दी खुरली। मेरे नादन नु कुछ हो जांदा हकीम नु मैं आप टुंडिया कर दिंदा। मैनू टुंडिया कर लो ना, अपनी खैर मंगना ते ना किसे दी खैर मंगना। हकीम जी पैसे दे लैंदे जाओ। आ मैं पैसे नहीं लैंदा। हकीम से चला गया हूं अस किस तरह जावे। वो बड़ा सौखा जहा तरीका है। मेरा मतलब है असि व्याह का नाटक रचाने हैं। मैं क्या इन्हू ले जाए इधर भुले थे किसी और ना ले जाए। बक बक ना कर तू इन वोटी बनाने की गल कर, लाड़ा मैं आपे लभ लांगी। मेरे खौफ तो पाड़ा बना नहीं दी, उन्हें पंजाब ने की पढ़ा देनी है। ओ खंजराम पाड़ पाड़, और जब पाड़ गिरते हैं तो अपने जोर से गिरता है और उस पर पड़ा हुआ तीर जैसा छोटा मोटा पत्थर नीचे आते मैंने भी हमेशा उच्चे पहाड़ा की चोटी से पैर रखने का शौक है मंगल खान। इस चोटी से छा मेरी मां भी होवे और तत्ती भाग नहीं लग सकती, गोली किमें लग सकती है भाया। अरे तारे ने तेन दस के चौरिया सी सरदार खां, ऐ सिर बचाने लई मैनू अपना सिर भी देना पिया तो देख नहीं करांगा। और इतने फिर की होया आगे नाल गोली पी जांगे। दुश्मन याराम को इतना उधार न दो कि हम वापस न कर सके। मंगल खान जब तेरे तो गोली खान की हिम्मत रख सकना तो मरण का हौसला भी रखना।
ਸੁਣਾਓ ਵੇ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ ਓਏ ਚੀਨਾ ਭੋਲੀ ਥੱਲੇ ਉੱਤਰ ਪਾਜੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਨਾਲ ਚੜਿਆ ਜੇ ਅੱਛਾ ਫਿਰ ਲਾ ਲੈਣਾ ਤਰ ਮੈਂ ਉੱਤਰ तेरे घर एह जहा चानण होगा मां मुड़ के जिन्हें भी हनेर किया आसे पासे हनेर पा देंगा माफ करे भैणा इन्हें सब कुछ उसने किया और उस मेरा पीछा कर रही ਸਜਦੀ ਬਰਾਤ ਨਾਲ ਲਾੜੇ ਦੇ ਫੱਬਦੀ ਬਰਾਤ ਸਿਰੇ ਦੀਆਂ ਲੜੀਆਂ ਦੇ ਭੈਣ ਦੀ ਸ਼ਿਕਾਰੇ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਘੁੰਗਰੂ ਵੀ ਪੌਣ ਛਿਨ ਕਰੇ ਵਾਜੇ ਵੱਜਦੇ ਤੇ ਸਜਦੀ ਬਰਾਤ ਨਾਲ ਲਾੜੇ ਦੇ ਫੱਬਦੀ ਬਰਾਤ
घेरा हूं तू जा सकना जिंदगी रही ते तेरा नवा स्थान भी ला देना पैना जिंदगी किसी रूप विच भी होवे मां तुहानू लभ लेंदी है मैं अच्छा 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 साड़ी जागीर का बंदा नहीं लगता इसलिए मैं तेरी जागीर का बंदा नहीं रब का बंदा वा तेरी वोटी ते वेखण वाली होवेगी ए तेरी भैन नहीं मेरी इज्जत ही एदा कुंड सोच के चुके ना, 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 ना। किसी दी ती भैन दा कुंड नहीं चुकी दा आखिर तेरी भी एक भैन है इस बेचारी दा कोई वीर नहीं जे हो सके तेरा वीर बन के सलामी दे इनू सलामी देन लई ते कपड़ा चुक रहा सा अल्लाह पैणा इनू इस वेले एक सौ नहीं एक लख समझ बाजी बाजी वीर उन्होंने सलामी दी है ना सलाम से कर लब तेनू सलामत रखे मैं बड़ी छेती तेरी खबर लवांगा ए तेरी भैन है मेरी जान तो प्यारी जान है तेनू ए जान तो प्यारी जान ने ते सानू तू जान तो प्यारी है तेरी ए पैन टोली विच नहीं जाएगी एदे विच एदा दम घुटदा होवेगा ए बग्गी विच जाएगी ते ओ बग्गी असी पे जा अच्छा प्यारा रब राखा रब राखा हूं तू भी मर्द बन जा ए ना हो थोड़ी देर बाद चूड़िया तेन दंदासा मंगन लग पवे तू भी सिर ला दे ओ बाजी मेरे सिर ते सिर ही रहन दे रिश्ता ते मैनू किसी ने देना ही नहीं मैं जिस भी घर ढुकया ओ कहंदे ने कुड़ी नूं असीं आप कल घुट के मार देंगे पर तैनू रिश्ता नहीं देना बस फिक्र ना कर तेरा विआह भी इसे जगीर चो करा देंगे आहो तू ठीक कहना जेड़ा पागल दा पुत्र तेरा वीर बन के तेन सलामी दे गया ओदी जगीर चो कुड़ी काढ़ के नसना कड़ी बड़ी गल है ओए तन्नू किने ब्रेका ला दित्तिया ने कोचवाना ओए तू ओए मैनू चूचा समझना है कदी नस पहनना है कदी कुंड कड लेना है कदी बाजी बन जाना है हैं तू करना की है तैनू ए किसे ने नहीं दस्या कि जिस तरह बैल ने विच्चों गन्ना उसे तरह मेरी जगीर विच्चों चोर चूरा चूरा होके निकलता है ओए तू जगीर दी गल करना है मैं तेरे चो भी इस तरह लंघ जांगा जिवें लकड़ी चो आरा लंघ जांदा है ऐ मान अपनियां बावां ते कर रहा या अपने घोड़े ते ओए घोड़े नूं ते सिर्फ सवारियां ले जानियां पैणगियां इसे लई ते मैं इस कंध नूं पहला लाण लगा वां Yeah.
ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕੰਡ ਬਾਹਰ ਖਾਂਦਾ ਨਹੀਂ ਉਹਦੀ ਕੰਢ ਤੇ ਵਾਰ ਕਿਉਂ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਕੁੱਤਾ ਪਾਗਲ ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਹਰ ਕੀਮਤ ਤੇ ਮਾਰ ਦੇਣਾ ਹੀ ਚਾਹੀਦਾ ਉਹ ਜਗੀਰ ਦੀ ਹੱਦ ਟੱਪ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਹੁਣ ਕੋਣਾ ਪੱਗ ਤੋਂ ਉਸ ਮਾਲਕ ਦੇ ਪੈਰ ਦਾ ਰੱਖੀ ਆ ਉਹਨੇ ਆਪ ਹੱਦ ਨਹੀਂ ਟੱਪੀ ਉਹਨੂੰ ਉਸ ਮੂੰਹ ਜ਼ੋਰ ਖੋਰੇ ਨੇ ਹੱਦ ਟਪਾਈ ਤੂੰ ਤੇ ਕੜੀ ਦੀਆਂ ਸੂਈਆਂ ਖਿੱਚ ਕੇ ਵਕਤ ਡੱਕ ਸਕਣਾ ਜੇ ਤੂੰ ਅੱਜ ਘੋੜੇ ਨੀ ਡੱਕ ਸਕਿਆ ਤੇ ਆਪਣੀ ਹਾਰ ਮੰਨ ਲੈ ਮੇਰੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਹੱਦ ਤੱਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਬਰ ਦੀ ਲਹਿਕ ਤੱਕ ਵੀ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਰਹਿਣੀ ਅੱਬਾ ਉਹਦੀ ਫਤਿਹ ਦਾ ਐਲਾਨ ਨਾ ਕਰੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਇਸ ਜਗੀਰ ਦੀ ਹੱਦ ਖਿੱਚ ਕੇ ਨਾਦਰ ਦੇ ਬੂਹੇ ਤੱਕ ਲੈ ਜਾਣੀ ਹੈ ਓਏ ਤੂੰ ਇਹ ਹੱਦ ਅਗਲੇ ਜਹਾਨ ਤੱਕ ਵੀ ਲੈ ਗਿਆ ਤੇ ਜਹਾਨ ਖਾਨ ਤੈਨੂੰ ਸਾਹਮਣੇ ਨਜ਼ਰ ਆਵੇਗਾ ਅਸੀਂ ਨਾਦਰ ਦੀ ਫਤਿਹ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰਨੀ ਹੈ
जे तेरी मां ने कोई नवी शर्त लानी है तो मैं छेती छेती दस दे, इसलिए कि कड़ी कड़ी मैं अपने घोड़े वड्डी नहीं मार सकता। जिनी छेती हो सके पग से घोड़ा चौधरी ने वापस मोड़ दे, इसलिए जोड़ा जवान चैलेंज करके चौधरी की पग जीत लेगी उन्होंने तो जवाई बनना पैदा है। जे ओदी जिद है ते फिर ओदी पग ते घोड़ा से वापस कर दे। जे शर्त ओदी जिद बन गई ते फिर मैं ओदी पग दा कफन भी बना देंगा। तेरी हवेली दे थम्मा तो उच्चे बंदे मेरिया बावा, तेरी आकर तो उच्चा मेरा शमला, तेरी औकात तो उच्ची मेरी आन ते तेरी उम्र तो वट्टी मेरी जागीर। जवाब दे तू तो एने दिन की सोच के साढ़े घर साढ़ी तीजे शगल नहीं पेटे। तेरे ना बंदिया ते पावां दा खौफ मैनु इस लई नहीं जागीर तारा कि मैं तेरी देख दा चावल चख चुकवां, तेरी आकर तो उच्चा शमला मेरी मां दे पैरा जा चुका, तेरी जागीर चौपड़ी घोड़ी खोल के मैं तेरी आकर तोड़ चुकवां। रह गई तेरी जागीर, देखो जिया लखा जागीर मैं अपनी मां दे पैरा तो पा सकना है जागीरदारा। और तू आप समझ क्या होएगा कि मेरी मां ने तेरे घर शगन क्यों नहीं तोड़े। मुंडिया साडा असूल सत्ता पुश्ता तो कायम है, तेन सारा जग जानता है। जेड़ा जवान साड़ी हवेली नु ताला ला देवे ओही साड़ी हवेली दा जवाई बनता है। ताला मैं तेरी हवेली नु इसलिए लाया सी जागीरदारा मैं तेरी जिद तोड़नी सी, जवाई और मैं उस मां का बनांगा जिदे खामन की कबर से अज तक तू दीवा नहीं बलन दिता। जरा साड़ी पग ले जा और साड़ा जवाई बनना पैंदा है मुंडिया, या ए पग उहदा कफन बन जाती है। बात सोच के दे तैनू की चाहिए। जहान खान फिर जवाब बंदूक के कोड़े की उंगली रख के सुन ले, जे तेरे असूल नहीं बदल सकते तो फैसला साडा भी नहीं बदल सकता। जान रेशमा दे कर जाएगी तो तेरे बुए दे को लंग के जाएगी। ए गल हाली बड़ी दूर है माई, मैं गल पूरी करके कदम चुकनावा, या तू जंज रह के आएगी या मैं अपने शमले ही तेरे पुत्र का सिर लपेट के ले जाऊंगा ते ती ए दे जनाजे नाल तेरे कट तोड़ देंगा। तुम इसका जनाजे के साथ अपना बेटी छोड़ेगा और हम कसम बखुदा तुम्हारे जनाजे के साथ इसके बेटे का प्रात चढ़ाएगा, और अगर डोली इसके सर का साथ जाएगा तो पैर इसके सर का दो टुकड़ा होएगा, एक तुम ले जाना जान खान और दूसरे टुकड़े पे सेरा सजा के हम अपनी बहन के घर ले जाएगा। खुद बहुत मेरा सिर लत के आदस माने टूट जाए मैं फिर भी बंदूक का कोड़ा दबते नहीं पठाना, या मेरी दीद शगन मेरे नाल तोड़े। इन्ने खलक कसूर ने वे तेरे जिन्हां नु कायम रखण लई हर वार तैनू किसे ना किसे लाश दी छल देनी पैंदी है, वे मेरे खावन नु डाकू कह के दीवा तोड़ देने पर अज पता लगे तख्ती दा असल डाकू ते तू है। कदी तीवियां दे डाके कदी तीयां दे डाके घर बना के भी लुट लैंदे हो ते घर जा के भी लुट लैंदे हो। जावे नहीं मासी ए नहीं होना, ए जरूर होवेगा वे सी मेरी ए, मैं जिथे चावा व्यावा जिथे चावा ना व्यावा। जावे कदी असूल जिंदा रखन लई तैनू मैं अपना सुहाग दिता सी, अज अपनी धी दा सुहाग देनी आ मैं, हज समझ के सबर कर लांगी। एक बारी फिर मर गए, एक बारी फिर मर गए। Thank you.
थाल ऐसे ही रख जाओ, मैं एक एक थाल भी दो दो सिर रख के ले आवांगा। ये साड़ी धी दे शगन ने तेरी धी जमीन का टोटा ते नहीं, जिन्हू जदो चावे जिन्हें हट चावे बेचता फिरे। ओ मेरी गैरत का निशान है, तेरे अतवल की कौड़ी नहीं, जिन्हू कदी इस किले ते कदी उस किले बंद फिरे। हैदर असी अपने असूल ते इंसाफ नू नहीं छड़ सकते। असूल असमाना तो भी उच्चे उसूल, पग बिंद तो भी उच्ची ते पग दे एक एक फल विच सत पुश्तां दा विकार लैके तू उस बुए ते की सोच के छगना की खैरात लै दिया। ये पग उन्हें जीती है, जे पग कोई कमी कमी जित लेंदा ते फिर ए हाथ जोड़ी कर तो पहले सोचना सी पुत्रा। तीर कमान चों गल मोह विचों जरूर जिस्म चों निकल जाए ते सवाए अफसोस दे और कुछ नहीं हो सकता। मैं तेरे चले हुए तीर ते की तकदीर दा भी मुंह मोड़ के तेरे फैसले नु बदल दिया। ए नहीं हो सकना हैदर, ए नहीं हो सकना। असि उन्हें अपनी पग दे चुके हैं, हो सके तो उस पग दे इतराम विच अपना सिर नहीं मारा। सिर चुक के रखी हैदरा, ओए देखण की लगते हैं जिस पग नू तेरे प्यो ने अपनी धी देनी सी, मैं ये पग ते कोड़ी वापस करन आया वा। अपनी धी ले कोई नवा वर लभ ले जगीरदारा, इसलिए कि तू अपनी धी मैनू नहीं अपने असूल नू दित्ती सी। मैं तेरे असूल वापस कर चलिया वा। नादर, जो तक आसमान जमीन ते खलोता है उदों तक साडा फैसला नहीं बदल सकता। जे हुण भी ना बदलिया ते तेरे सिर ते खलोता आसमान मैं खिंच के तेरे सिर ते लै आवांगा। पुत्रा आसमान सिर ते डिग पवे, भावें सारा जग मेरे सामने खलो जाए, तुहानू हर कीमत ते नादर दे कर जाएगा। ते फिर अज मैं ये कर सोच के छड चलिया वा कि इतने जिन्हें भी जांजी आए उन्हें दो दाल दरब दे के उन्हें जरा सा टोला। सिर चुक के जा वीरा, अपनी आन ते उसूल क्यों नहीं तोड़े, तेरी आन दा मान मैं नहीं तोड़ांगी। और मेरी भी सुन, अज तक पुत्र दी हर गल दा जवाब तू दुश्मन बन के दिता है, अज तो बाद प्यो दी हर गल का जवाब मैं दुश्मन बन के देंगा। नादर दे हवाले करन दा फैसला कर दिता, इसलिए मैं प्यो दी जगीर छड़ के आ गया। तैनू प्यो दी पछाण बड़ी देर बाद हुई है लाला, ओनू औलाद ज्यादा अपने असूलां नाल प्यार है, ओहदे नाल बंदा मर नहीं सकदा, क्यों किवें सकदा है। घोड़े ते बह के घोड़े दा मुंह नादर दे पिंड वल कर ले हैदर, ओ जिस सिर ते सिरे वेखना चाहुंदा है, ओ सिर जिस कुत्ते ने भी खाता, मैं उन्हूं पटा पा के तेरे प्यो नूं तोहफा जरूर देंगा। नहीं आए आपू, कुछ भी हो दे वो प्यो है, दुश्मन ते नहीं, उन्हूं प्यो बनन दी मौलत जरूर। बकरे दी मां जिन्नी भी खैर मंगे आखिर बकरे नू छुरी थले आना ही पैंदा है। वो छुरी लेकर आओगे तो पता चलेगा कि ये बकरा है कि तुम्हारा वाला सैर
ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਰੱਸਾ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਗਲੇ ਚ ਪਾਣਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਕੱਟਣ ਲਈ ਕੋਈ ਹੈਦਰ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦਾ ਮੰਗਲ ਖਾਨ। ਬੂਹੇ ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਾਰ ਸਕਦਾ, ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਮਾਰ ਸਕਣਾ ਹੈ? ਬੁੱਢੀਏ ਵਾ ਖੰਜ਼ੀਰਾ, ਨਹੀਂ ਇਹਨੂੰ ਗੋਲੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਘਸੀਟ ਕੇ ਮਾਰਨਾ ਹੈ। ਆਪੇ ਹੀ ਬਾਵਾ ਫੜ ਕੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਲੈ ਆ ਪੁੱਟੀਏ, ਮੈਂ ਚੁੱਕਿਆ ਤੇ ਉਹਦੀਆਂ ਚੀਕਾਂ ਸਾਰਾ ਚੱਕ ਸੁਣੇਗਾ। ਇਹਨੂੰ ਹੁਣ ਚੁੱਕਿਓ। ਸਿਰ ਮੈਂ ਮਾਂ ਦੇ ਕਹਿਣ ਤੇ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ, ਉਹ ਸਿਰ ਤਾਂ ਸੂਰਜ ਵੀ ਨੀ ਪਾ ਕੇ ਲੰਘਦਾ, ਤੂੰ ਉਹ ਸਿਰ ਕਿਵੇਂ ਚੁਕਾਣਾ ਗਿਆ ਬਗੈਰਤਾ? ਮਰਵਾ ਦਿੱਤਾ? ਨਹੀਂ ਯਾਰਾ ਜੀ ਨਹੀਂ, ਮੰਗਲ ਖਾਓ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਕਤਲ ਹੋਇਆ, ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਕਤਲਾਂ ਦੀ ਕਤਾਰ ਲਾ ਦਿਆਂਗਾ। ਪੁਲਿਸ ਆ ਗਈ ਹੈ ਮਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਤੈਨੂੰ ਇਨਾਮ ਮਿਲੇ ਉਹ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਦੇ ਜਹੇ ਦੀ ਦੇ ਦੇ। ਤੇਰਾ ਨਾਂ ਤੇ ਡਰ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੇ ਬਸ ਯਾਰੂ ਨੂੰ ਮਾਰੀ ਸੀ, ਤੂੰ ਕੀ ਸੋਚ ਕੇ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਕੀ ਸੋਚ ਕੇ ਆ ਜਾਂਦਾ ਤੂੰ? ਮੈਂ ਯਾਰੂ ਤੇਰੀ ਮਾਂ, ਪਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੂੰ ਮਾਂ ਬਣ ਕੇ ਆਵਾਜ਼ ਮਾਰੀਏ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਵਾਜ਼ ਮਾਰਦੀ ਰਹੇਗੀ ਤੇ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਯਾਰੂ ਬਣ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਰਹਾਂਗਾ। ਇਹ ਕਤਲ ਕਿਹਨੇ ਕੀਤਾ ਹੈ? ਤੇਰੇ ਕਾਨੂੰਨ ਦਾ ਇਹ ਮਫਰੂਰ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੇ ਮਾਰਿਆ। ਕਿੱਥੇ ਤੇਰਾ ਪੁੱਤਰ? ਸਵਾਲ ਤੇ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਕਰਨਾ ਸੀ। ਇਹ ਪਾਗਲ ਮਾਈ 20 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿਛੜੇ ਯਾਰੂ ਨੂੰ ਲੱਭ ਰਹੀ ਹੈ ਸਰ। ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਮੰਗਲ ਖਾਨ ਤੇ ਸਰਦਾਰ ਖਾਨ ਦਾ ਕੋਈ ਸਾਥੀ ਜੁੱਧ ਸੀ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਪਾ ਲਓ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਲਾਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਕਬਜ਼ੇ 'ਚ ਲੈ ਲਓ। ਪੁੱਤਰ ਯਾਰੂ ਬਣ ਕੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਆਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ, ਇੰਝ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਜਗੀਰ ਦੇ ਅਸੂਲ ਟੁੱਟਣ ਵਾਲੇ ਨੇ। ਅੱਜ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਤੂੰ ਸਾਡੀ ਪੱਗ ਕੋਲੋਂ ਪਰੇ ਹੋ ਕੇ ਲੰਘੀ। ਪੁੱਛ ਸਕਦਾ ਵਾ ਜਿਹਦੀ ਉਂਗਲੀ ਫੜ ਕੇ ਤੂੰ ਤੁਰਨਾ ਸਿੱਖਿਆ ਉਹਨੂੰ ਦੱਸਿਓ ਬਗੈਰ ਤੂੰ ਕਿਸ ਰਾਤ ਜਾ ਰਹੀ? ਮੇਰੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਉਸ ਪਿਓ ਦੀ ਸਮਝ 'ਚ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦੀ ਜਿਹਨੂੰ ਔਲਾਦ ਤੋਂ ਵੱਧ ਉਸੂਲ ਪਿਆਰੇ ਨੇ। ਇਸ ਲਈ ਕਿ ਔਲਾਦ ਹਰ ਪਿਓ ਲੈਂਦਾ ਪਰ ਅਸੂਲ ਕੋਈ ਕੋਈ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰੱਖਦਾ। ਯਾਦ ਰੱਖੀ ਬਾਬਲਾ, ਜਿਸ ਛੱਤ ਤੇ ਥੰਮ ਨਾ ਹੋਣ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਧੱਕੇ ਨਾਲ ਡਿੱਗ ਜਾਂਦੀ ਹੈ।
जे गल तेरी समझ च आ जाए तो कुछ देर लई पग नीवी करके पुत्र दे पीछे आ जाए। सिक्का खुटा हो जाए सुटते ही कहती है। कमान का सब तो तेज ते तिखा तीर हां ते मैं ओ जिन्नू ना कदी तूफान ने डकया है ते ना तकदीर रा रोक दिए जे मेरी सूरत देख के तेरे सा बंद नहीं होए ते मेरे प्यो दा नाम सुन के जरूर डिगेगा। याद रख मैं जहान खान दी पिया या चलो एनू सवाल का जवाब है पुत्रा यह तेरे प्यो दे कातल दी थी है। मैं अनु ऐस ले चुकिया सी पुत्रा के दे प्रा ने अल्लाह रखी नू चुक लिया सी ते मैं बर्दाश्त ऐसली नहीं कर सकिया कि अल्लाह रखी तेरी सखी मां दा नाम है। मां तेरे प्यू दे कातल दा नाम जहां खान ने तारिया ते तेरी बहन दे दुश्मन दा नाम हैदर है। मैं उदी बहन ऐसे ली चुके लाया तारिया कि वो तेरी बहन चुकना चाहता दर्द सिर लैन दो तन सिर अखां ते बिठांदा एदे प्यो दी लाश लैन दो तैनू प्यो दा रुतबा दे दंदा
ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗਰਭ ਚੁੱਕ ਲਿਆ ਚਾਚਾ ਅੱਜ ਤੱਕ ਉਹ ਨਹੀਂ ਚੋਰ ਲੱਗਾ ਤਾਰਿਆ ਤੇਰੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦੀ ਭੈਣ ਅੱਖਾਂ ਨੀਵੀਆਂ ਕਰੇ ਇਹ ਮੇਰੀ ਭੈਣੀ ਤੇਰਾ ਨਾਲ ਖੇਡੀ ਦਾ ਚਾਚਾ ਇਸ ਤਾਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਚੁੱਕਿਆ ਹੱਥ ਉੱਤੇ ਚੁੱਕ ਲੈ ਚਾਚਾ ਆਪਣੇ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਰੱਖ ਦੇ ਸਾਡੀ ਗੈਰਤ ਦਾ ਲਹੂ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਲੈ ਜਾ ਪੈਣਾ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਪਿਓ ਤੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸ ਦਈ ਵੀਹਾਂ ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਅੱਗ ਬੁਝਾਉਣ ਵੀ ਆਵਾਂਗਾ ਜੀ ਤੇ ਉਸੇ ਦਿਨ ਆਪਣੇ ਪਿਓ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਦੀਵਾ ਵੀ ਪਾਲਾਂਗਾ ਤੇ ਅੱਲਾ ਰੱਖੀ ਨੂੰ ਮਾਂ ਵੀ ਖਵਾਂਗਾ ਜਬਰੂ ਕੀ ਆਖਾਂ ਸ਼ੇਰਾ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਲੁੱਟ ਦਾ ਮਾਲ ਏ ਸਾਡੀ ਭੈਣ ਨੂੰ ਦੇ ਕੇ ਚੋਰ ਦਿਓ ਬੂਹੇ ਤੇ ਆਈ ਭੈਣ ਖਾਲੀ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਚੋਰੀ ਭੈਣਾ ਇੱਕ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖੀ ਜਦੋਂ ਪਿਓ ਦੇ ਕਤਲ ਦਾ ਹਿਸਾਬ ਲੈਣ ਆਇਆ ਤੇ ਉਦੋਂ ਤੂੰ ਜਹਾਨ ਖਾਨ ਦੀ ਧੀ ਬਣ ਕੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਬਣ ਕੇ ਮੇਰਾ ਰਾਹ ਨਾ ਡੱਕੀ ਉਦੋਂ ਮੇਰਾ ਇਹ ਹੱਥ ਤੇਰੇ ਸਿਰ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਸਾਡੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਚ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਸਵਾਲ ਨੇ ਬਾਨੋ ਤੇ ਸਾਡੇ ਸਿਰ ਤੇ ਸੱਤਾ ਵਲਾਂ ਵਾਲੀ ਪੱਗ ਕੇ ਜਵਾਬ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਖੋਲ ਕੇ ਗੱਲ ਚ ਪਾ ਲਵਾਂ ਜਾਂ ਇਹਨ ਇੱਕ ਵੱਲ ਦੇ ਕੇ ਹੋਰ ਉੱਚਾ ਕਰ ਲਵਾਂ ਤੇਰੇ ਹਰ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਇੱਕੋ ਹੀ ਬਾਬਲਾ ਮੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਨੂੰ ਸੱਤੇ ਖੈਰਾਂ ਨੇ ਪਰ ਜੇ ਆਪਣੀ ਇੱਜ਼ਤ ਚਾਹਨਾ ਹੈ ਤੇ ਹਾਲੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਉਸੂਲ ਬਦਲ ਦੇ ਕੁੜੀਏ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਡੋਲੀ ਟੋਰਨ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਤੇ ਚੁੱਕਾ ਵਾਂ ਜੇ ਡੋਲੀ ਨਾ ਉੱਠੀ ਇਹ ਚੜ੍ਹਦਾ ਸ਼ਮਲਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਲਈ ਨੀਵਾਂ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਆਪਣੇ ਸੱਜੇ ਖੱਬੇ ਖਲੋਤੇ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਅਸੂਲ ਤੇ ਇਮਤਿਹਾਨ ਦਾ ਅੰਜਾਮ ਵੇਖਣ ਆਏ ਵੱਡੇ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਸਾਡਾ ਸ਼ਮਲਾ ਨੀਵਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਿਆ ਪਰ ਯਾਦ ਰੱਖੀ ਬਾਨੋ ਕਿਧਰੇ ਇਹ ਨਾ ਹੋਵੇ ਇਸ ਘਰ ਦਾ ਚਿਰਾਗ ਇਸ ਘਰ ਨੂੰ ਅੱਗ ਲਾ ਦੇਵੇ ਡੋਲੀ ਦੇ ਸਿਰ ਚਾਰ ਕਹਾਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਬਾਨੋ ਤੇਰੀ ਡੋਲੀ ਨੂੰ ਮੋਢਾ ਦੇਣ ਲਈ ਚੌਦਾਂ ਪਿੰਡ ਆਏ ਨੇ ਜੇ ਤੇਰੀ ਸਿਰ ਨੇ ਕੋਈ ਜ਼ਹਿਰ ਖੋਲ ਦਿੱਤਾ ਤੇਰਾ ਪਿਓ ਪਿੰਡ ਪਿੰਡ ਬੇਇੱਜ਼ਤ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਉੱਚੀ ਥਾਂ ਤੇ ਪੈਰ ਪਾਉਂਦੀ ਪਾਉਂਦੀ ਇਹ ਸੋਚਦੀ ਜਾ ਬਾਨੋ ਕਿ ਮੇਰੇ ਉੱਚੇ ਸ਼ਮਲੇ ਤੇ ਉੱਚੀ ਆਨ ਤਾਂ ਤੂੰ ਆਖਰੀ ਥਾਂ ਮੈਂ ਜੇ ਤੂੰ ਟਿਕ ਪਈ ਤੇ ਮੈਂ ਡੋਲ ਜਾਵਾਂਗਾ ਬਾਨੋ ਡੋਲ ਜਾਵਾਂਗਾ ਫਿਰ ਕੇ ਆਪਣੇ ਪਿੰਡ ਵੱਲ ਤੱਕ ਜੇ ਤੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਹਰ ਖੂਹ ਚ ਬੰਦ ਨਜ਼ਰ ਆਵੇ ਤੇ ਯਕੀਨ ਕਰ ਲਈ ਇਸ ਪਿੰਡ ਚ ਮਰਨ ਵਾਲਾ ਡਾਕੂ ਅੱਜ ਫਿਰ ਤੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੱਥ ਲੋਕਾ ਮੈਂ ਦਾਅਵੇ ਸੁਣ ਕੇ ਕਦੀ ਦਸੇ ਸਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਹੋਏ ਕਿ ਵਕਤ ਨੇ ਕਿਸੇ ਨਵੀਂ ਕੀੜੀ ਨੂੰ ਪਰ ਲਾ ਹੀ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਤੂਰ ਥੱਲੇ ਦੱਬ ਕੇ ਮਾਰ ਦਿਆਂਗਾ ਜਗੀਰਦਾਰਾ ਮੈਨੂੰ ਪਛਾਣੇ ਜਾਂ ਨਾ ਪਛਾਣੇ ਪਰ ਇਹ ਜਗ੍ਹਾ ਜ਼ਰੂਰ ਪਛਾਣਦਾ ਹੋਵੇਗਾ ਜਿੱਥੇ ਕਦੀ ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਦਾ ਕਿਉਂ ਟਿਕਾ ਸੀ ਇਹ ਆਪਣੀ ਮੌਤ ਦਾ ਯਕੀਨ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਫਿਰ ਆਪੇ ਹੀ ਉੱਥੇ ਲਕੀਰ ਤੇ ਆ ਜਾ ਜਿੱਥੇ ਮੇਰੇ ਪਿਓ ਦਾ ਲਹੂ ਟਿਕਾ ਸੀ
भूचाल जोरदार होवे ते पहाड़ हिलते भी ने ते डिग भी पैंदे ने, पर अपनी जगह तो नहीं हिलते। जे तेरा निशाना कच्चा है ते नेड़े आ जा, जे मेरे च मरण दा हौसला है ते मरण दी भी हिम्मत की है ते फिर पहली गोली तैनू उस मां दे नां दी मारांगा जिन्हू तू 20 सालां तो बेवा ते बेसहारा रखिया। ये ते बेस बाने तैनू कहा सी ना जदों मैं तेरे प्यो दा सिर लैण आवांगा ते भैण बन के सामने ना आई। वे ए डाकुआं दी रस्म होएगी, जदों चाहन रिश्ता जोड़ लैन जदों चाहन तोड़ लैन। मैं जिस देश दी सी आ उन्हां नाल इक्को वारी जुड़िया रिश्ता कब्र तक जुड़िया रहिंदा है। वे दुख ए नहीं लगना कि प्यो मर गया है, तां ना ए भी मिलना है कि दारे जाए वीर दे हुंदे आ यतीम किवें हो गई है। तेरे सीने च हाली भी अग भड़क रही है ते प्यो तो पहला एक गोली सानू ही मार दे, ते ओ किन्ना भी पैड़ा ते बेउसूला क्यों ना होवे, तियां लई ते प्यार दी छां हुंदा है। वे इनू अपने सामने मरदा किस तरह वेख लवो। ना सुनिए, साडे वालों साडे प्यो दा कातल जेहद च लै जा। वीरा बानो, भरावां ने भैणां नूं इहो जिहा जहेज कट ही दिता होने, ते नाले तू प्यो नूं इह समझा दई, अल्लाह रखी मेरी सखी मां ते रेशमा मेरी सखी भैणी। बानो भैण, तेरे प्यो दी जागीर च साडी मां दा दीवा रोज टुट गई, ये दीवा हुण टुटिया ते तेरा साडा रिश्ता टुट जाने। अल्लाह रखी मेरी सखी मां ते रेशमा मेरी सखी भैणी। रेशमा मेरे वीर दी सिद्धे, रेशमा मेरे वीर दी सिद्धे। जिन्ना प्यूमा दे पुत्र वापसी दा रस्ता भुल जा, उन्हां दी कब्रां ते 200 दीवे भी बलते रहन, ही रहा पुत्रा दीवा चुक लै, हुण ते आस्ता दीवा भी बुझण लग पे। सानू रिश्तियां दी पछाण आई है मां, ते तू पुत्र दी पछाण भुल गई। मैं डाकू ही सही, सारे जग नू लुट्टण वाला ही सही, पर तन ते जदों भी मिलिया कुछ ना कुछ दे के गया वा। मैनू ते जदों मिलिया तो बूंदा दे लिता ही, ओ भी प्यो दी कबर लई। मां नूं ते अज पहली बार पुत्र दित्ता ही मां सके, सारी दुनिया छड के मेरी मेरी छाती च लुकदा पुत्रा, मेरी छाती च लुकदा टुकड़िया पुत्रा ने, ते तू हुण जुदा हो गया। मां ने मारे तेरी जुदाई नहीं सह सकनी, नहीं सह सकनी। मां रेशमा, रेशमा मेरी भैन। मां की कहती है वीरा? पर चलिए तू एवं डरन रही, तेन बाद ही दसांगा पुलसा ते अपने दुश्मनों नाल किवें निपड़ांगा। नहीं वीरा जी, हुण मुड़ के कोई एहो जे काम ना करी कि साडे कोलों भग हो जाए, साडे कोलों टुटाया दीवा बार बार नहीं उभारिया जाता। जिस दीवे दा तू मुक भी गया रेशमा, मैं अपने लव ना रोसा। अज दो घड़िया की मुलाकात ताकि नवी जिंदगी दुश्मना की मौत का ऐलान चे। मां तू रेशमा की चंज बुलवा लै, मैं चंज टक्कण वाले मुका के ते वापसी तेरे शगन पूरे कर लागा। मां चंगा, मां रब रख। वीर नस जांदे ने रेशमा, तैनू एदा पता उदो लगेगा जदों मेरे वीर दी पुरानी जिद भी आई जाएगी। चुक लावे इनू ते पहुंचा दो मेरे वीर कोल। घर विच सारा पिंड जांजी बन के बैठा है, तू इस वेले किथे टुर चलिया? मैं उधर जा रहा वां मां, जिथे ना जान दी जिद तेरी है ते
जिंदगी उठे मेरी। ओनू अपनी भूल समझ के भूल जाना दर, मैनु सिर्फ जहान खान की धी चाहती है। ये सब कुछ एक सूरत ही हो सकता है मां, या तू मेरा सिर ला दे या जबान भर दे। तेरे पिंडे विच लहू मेरा है, जोर जिते जबान मेरे दुख की पैदावार है। वे तेनु अपनी आन मां की इज्जत नालो ज्यादा प्यारी है ते घर छोड़ जा। मैं पिंड के चौक च खलो के ऐलान कर देंगी कि लोगो मैं बेजुबानी नहीं जे बे औलाद जे बे औलाद जे। मां के साड़ी जान चाहिए ना था ते फिर जंज चल रहा है, ये साड़ी इज्जत ते आन दा सवाल है। जंज इसलिए भी चढ़ दे नादरा, हैदर दा पैगाम आया है जे जंज चढ़ी ते जागीरी चनाजे चनाजे कर देंगा। जे कले मां ते फिर डोला लिया नू बाहर बुला ले, जंज हैदर का इंतजार करके ही वापस आएगी। बदरू जी चौधरी साहब, जंज चुर पे होनी है क्या? वेख देखा इंतजाम ठीक बेटा। चौधरी साहब हैदर तैयार हो जा, जहान खान ने नादर की जंज मंगवा ली। इस जंज ने सिर्फ जान का टिकट दे, वापसी का टिकट इस जंज न जहां खां को नहीं मिलेगा, अगले जहां चा मिलेगा। जहान खान का लगता है मैं भी जहान खान का कुछ लगना वा। ओए बड़ी देर बाद मिले हैं भाई, ना ही डोली चुकन का वेला है ते ना ही डोली पिछे पतासे लुटन का टाइम है। इस डोली नू इस तरह रुखसत करांगा के सदियां तक इस जगीर च डोली नू वेख के कर कर मातम होवेगा। ओए होशकर, ओए होशकर की हो गया तेनू? पैना दे दी है ना, ते बदमाशी नहीं करी दी, नले इंज कर इन्हां सारे नू कल लैके पिंड पहुंच जाई, नाले मैं अपने साले नू वलीमे दे चौल खवावांगा, नाले एक सोहना जिहा सूट भी लैके देंगा। सुन ओए, मैं जहान खान का उसूल नहीं जेड़ा एक कोड़े दे बदले ती दे देवे। मेरा उसूल गैरतां दा उसूल। ओ बानो, ओ कन खोल के मेरी गल सुन रही है कि नहीं? मैं अपने साले नूं समझाण दी अखीर कर दित्ती है, तूं गवार वी बाज नहीं बयान दा। ओए जदों इस टोली विच रेशमा नू पा के तेरे मोढ़ियां ते रखी ते लोकी भी मन जाणगे के साले किस तरह सिद्धे करी दे ने। हुण गल कर भाई, तैनू की तकलीफ है जिहड़ी खलोण नहीं देंदी पई? तुसीं इहदे जांझी मुकाओ ते मैं इहनू ठीक ठाक कर दा। घबराई ना नादर, एदी तौण ते कोड़ा हुण मैं रखांगा। ओए ब्रांच लाइन ते चलन वाली गड्डी दी जंजीर मैं आप खिंच लांगा। नादरा तू मेन सुच ऑफ कर,
ਅਟੇਰਸਾ ਵਾਰ ਤੇ ਬਲਬਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪ ਪੈਰ ਰੱਖ ਦਿਆਂਗਾ। ਚੰਗਾ ਹੋਇਆ ਤੂੰ ਵੀ ਆ ਗਿਆ। ਓਏ ਕਮਸਾਤਾ, ਓਏ ਅਸੀਂ ਇਸ ਜਗੀਰ ਦੇ ਉਹ ਪਿਓਆ ਕਿ ਇਸ ਜਗੀਰ ਦੀ ਹਰ ਤੀਹ ਦੀ ਡੋਲੀ ਇਸ ਸ਼ਮਲੇ ਦੀ ਛਾਂ ਥੱਲੇ ਉਹਦੇ ਸਾਰੇ ਘਰ ਪਹੁੰਚਾਉਂਦੇ ਰਹੇ। ਇਹ ਉੱਚੇ ਸ਼ਮਲੇ ਇਸ ਲਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬੰਦਾ ਉੱਚਾ ਦਿਸੇ, ਉਹ ਇਸ ਲਈ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਛਾਂ ਥੱਲੇ ਪਿੰਡ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਤੱਤੀ ਵਾਹ ਨਾ ਲੱਗੇ। ਇੱਕ ਸ਼ਮਲਾ ਡੇਕ ਕੇ ਇੱਕ ਭੈਣ ਨਾਲ ਰਿਸ਼ਤਾ ਜੋੜਿਆ ਤੇ ਪਿੰਡ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਤੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਸਿਰਾਂ ਤੋਂ ਇਹ ਸ਼ਮਲੇ ਦੀ ਛਾਂ ਚੁੱਕ ਲਿੱਤੀ ਏ। ਇਹ ਡੋਲੀ ਹੁਣ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਚੁੱਕ ਕੇ ਚੱਲਿਆ, ਤੂੰ ਇਹਨੂੰ ਡਾਕੇ ਵਹਾ। ਮੈਂ ਕਬੂਤਰ ਤੇ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਦਾ, ਪਰ ਯਾਦ ਰੱਖ ਘੋੜੇ ਦੇ ਬਦਲੇ ਆਪਣੀ ਭੈਣ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ। ਅੱਜ ਤੇਰੇ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਭਾਨੂ ਦੀ ਡੋਲੀ ਨਹੀਂ, ਭਾਨੂ ਦਾ ਬਾਨੂ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਜਾਏਗਾ। ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਨਾ, ਜੇ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਗੋਲੀ ਨਾ ਮਾਰ ਸਕਿਆ ਤੇ ਬਾਨੂ ਮਾਰ ਦਿਆਂਗਾ, ਬਾਨੂ ਮਾਰ ਦਿਆਂਗਾ, ਮੈਂ ਬਾਨੂ ਮਾਰ ਦਿਆਂਗਾ। ਬਾਨੂ ਬਾਨੂ ਤੇਰਾ ਮਾਨ ਰੱਖਣ ਲਈ ਸੂਆ ਜੋੜਾ ਤੇ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ ਵੀਰਾ, ਬਾਬਲ ਦੀ ਆਉਣ ਲਈ ਕਫਨ ਜ਼ਰੂਰ ਪਾ ਲਿਆ ਹੈ। ਜੇ ਪਿਓ ਗਲਤ ਉਸੂਲ ਛੱਡ ਦੇਵੇ ਤੇ ਤੂੰ ਤੂੰ ਆਪਣਾ ਇੰਤਕਾਮ ਭੁੱਲ ਜਾਵੇ ਤੇ ਮੈਂ ਸਮਝ ਲਾਂਗੀ ਮੇਰੇ ਸਾਰੇ ਸ਼ਗਨ ਪੂਰੇ ਹੋ ਗਏ। ਬਾਨੂ ਬਾਨੂ ਜੇ ਤੂੰ ਸੂਆ ਜੋੜਾ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ ਤੇ ਫਿਰ ਇਸ ਟੋਲੀ ਵਿੱਚ ਕੌਣ ਏ, ਕੌਣ ਏ ਇਸ ਟੋਲੀ ਵਿੱਚ? ਮੈਂ ਚੱਲਿਆ ਵੀਰਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਵੇ। ਬਾਨੂ ਇਹਦੇ ਵੀਰ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਪਿਓ ਬਖਸ਼ਿਆ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਇਹਦੀ ਭੈਣ ਨੂੰ ਉਹਦਾ ਸੁਹਾਗ ਮੋੜ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਬਾਨੂ ਬਾਨੂ ਨਾ ਸੁਣੀਏ, ਮੈਂ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਦੇ ਕੇ ਇਨਾਮ ਦੀ ਰਕਮ ਤੇਰੀ ਸਲਾਮੀ ਦੇਣ ਆਇਆ ਸਾਂ, ਤੂੰ ਸਲਾਮੀ ਲੈਣ ਦੀ ਬਜਾਏ ਸਾਂ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਨਾ ਸੁਣੀਏ ਸਾਂ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਦੋਵੇਂ ਰਲ ਕੇ ਦਿਆਂਗੇ,
दो भैणा की रुखसती है ना, एक दी इस तरह से दूजी दी। हैदर रुक जा। अज पता लगा है कि शमले उच्चे रखने वालों कदी कदी अपना सिर किन्ना कु नीवा करना पैंदा है।